हेलो। हेलो, यस, आई थिंक आई एम ऑडिबल एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो आई एम स्टार्टिंग टुडेज डिस्कशन। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट वी नीड टू डू इज फॉर टुडेज डिस्कशन, व्हाट आई हैव डन इज आई हैव अपलोडेड सम charts and just scan this QR code. Just scan this QR code and you can download the PDF of GST charts. Yes, please everybody, I'll request everyone, please scan this QR code so you can download this notes of PDF. And this is not only a PDF of the today's discussion. Of course, it will be PDF from the very starting. Even it will cover the introduction part as well. So this is a very important PDF and these are the GST charts. This will be very helpful for all of you guys. If you want to print out, if you want to print these charts, na, you can just print it in A3 format. So that was the QR code. Once again, I am showing you the QR code for the notes. Just download this QR code. And then we can start with today's discussion. Yes. You just have to scan it from your phone or maybe from any other phone. If you have any nearby phone, or maybe you can take the screenshot right now. But this will help you to download the GST charts for a lot of chapters, from introduction, then time of supply, valuation, place of, also includes ITC exemption, RCM. So this is a very important chart. Okay, so finally, this is the GST charts. You can look at the screen. This is the GST charts. I think everybody is able to see on the screen. Yes. So finally, we are starting, and we are starting from where? In the last discussion, I know that we have covered three, four important topics. Like, we have covered introduction, we have covered supply, we have covered composition, and we have also covered some charging section. So today, what kind of discussion we have to start with? So this is the chart of introduction we have already covered in our first session of revision. This is a chart of supply we have already covered in our first session of revision. So today we are starting with exemption. Today, our first topic will be exemption. So this is our first topic, and what I'll do is I'll zoom in the chart, and if you are able to download it in your laptop, you can just download it in your laptop. It will be downloaded in PDF form, and from there we can download this chart. Again, I am showing you once again because there are some students who have joined just now. This is the QR code for today's notes. This is the QR code for the today's notes. This is the same Google Drive that I have given in the last revision lecture, and you can download these GST charts from this QR code. So I think we shall proceed. Okay, let's begin. So first of all, today our main agenda is to cover all the exemptions of GST, and not only exemptions, we will also cover RCM. So we have to cover two important topics in our revision. First one is list of all exemptions under GST, and second point is list of RCM, that what are the reverse charge mechanism available in our GST. So first of all, I think everybody knows that what is the section number for exemption. The section number is section 11. Dhyan rakhna aap log, section 11 is the section which covers GST exemption, jo ki basically government ko right deta hai. So government has the right to levy exemption from section number 11 of CGST Act. So government ko agar kuch bhi exempt karna hai, government want to exempt anything, any kind of goods and services, we just have to refer section 11. And section 11 says a very simple thing, that government has the right to exempt any goods and services, and it is should be in the nature of public interest. So section 11 bahut simple baat karta hai. Public interest mein chahe to sarkar किसी को भी एग्जेम्प्ट कर सकती है. गवर्नमेंट कैन एग्जेम्प्ट एनी गुड्स एंड सर्विसेज फॉर पब्लिक इंटरेस्ट, बट
here it is important to understand that for exemption, always the GST Council recommendation is very important. So agar koi bhi exemption declare karni hai, so it is very important that there should be a recommendation from GST Council. Agar GST Council ka recommendation aaya hai, to hi koi exemption di ja sakti hai. Otherwise, koi exemption nahi di ja sakti. So again, this is very important to understand. Got it? Very nice. Now the point is, sir, what are the exemptions available? So I can say there are hundreds of exemptions for services. Agar hum services ki baat karein, to aapko hundreds of exemption milegi services ke andar. Par kaun kaun si hai, kin kin exemptions ki humko baat karni hai, hum wahi se start kar sakte hain. The very first exemption that we can discuss today is regarding charitable and religious activities. So I think everybody is able to see the screen, and not only the screen, everybody can download the notes as well. So you can zoom in your notes as well. Says that first of all, we are talking about exemption to any charitable trust. So first of all, first important point is that charitable trust should be registered under 12AA or 12A of Income Tax Act or Section 10. So pehli important baat hai, government kisi ko bhi exemption tab bhi degi jab pehli baat wo jo trust hai, wo IT Act ke andar registered hai. Agar trust IT Act mein registered nahi hai, to government kabhi bhi usko exemption nahi degi. To pehli cheez hai, charitable or religious trust ko kahan pe register hona padega, it should be registered under IT Act. Very nice. Now if trust is a registered trust, then the question arises is, what kind of activities are exempt? First of all, charitable trust is aap to kya kar rahi hogi charitable activity. Ab kis kis ko charitable activity mana gaya hai, wo definition badi important hai. Aur ye aapko A se B, D, C, D, ye char point mein chart ke andar milegi. Kin kin cheezon ko charitable activity mana jata hai. To charitable activity mein sabse pehle cover hota hai public health. So the very first important thing in charitable activity is health. So if any trust is working for any care or counseling of terminally ill person, or any person who is affected by HIV or AIDS, or any kind of addicted person, or any kind of public health awareness. Agar koi is tarah ki health activities charitable trust ne kari hai, to pehli baat usse charitable activities mante hai. So it should be either care or counseling of any terminally ill person, or person affected by HIV or AIDS, or any kind of addicted or any kind of public awareness. Agar iska kaam kisi trust ne kiya hai, to use hum 12AA mein charitable trust ki activity ko charitable activity mante hai. And if it is covered in charitable activity, then of course this kind of activity will be exempted. So if there is this kind of activity and it will always be exempted, there will be no GST on these kind of charitable activities. Second is advancement of religion, spirituality in yoga. Actually, a lot of students are from South, and if you all remember, if you all familiar with the Isha Foundation, so they have the whole area where there are so many activities going on, like they are providing facilities of accommodation, everything. But the main purpose is spirituality. Or maybe like Ramdev Baba ka koi trust hai, to yoga mein cover hota hai. So if there is any trust and that is providing or working for advancement of religion, charity and spirituality, religious and yoga, then that is also a charitable activity. Or agar koi bhi trust charitable activity karta hai, uspe exemption hai. So if religious, spirituality or yoga ko advancement karna bhi charitable activity mana gaya hai. Teesra iske andar cover kiya hai. What is the third point which is included as charitable activity? Education, but not to everyone. Education to any abandoned or homeless children, physically or mentally abused person, or any person having 65 year or more age, and that is also in rural areas. So if I am a trust and I am providing any kind of education training, and that education is training is to these needy person. Who are these needy person? Abandoned or homeless children, physically or mentally abused person, or any person having an age more than 65 years. And if they are in rural areas, then teaching them, educating them, training them is also covered under charitable activity, and there will be exemption for that particular activity as well. Finally, there is one more point covered in charitable activity, and that is environment and wildlife protection. If there is any trust and that trust is working for environment and wildlife protection,
that is also covered under exempted activity. And if you are doing that kind of activity and you are registered as trust under 12AA, then you are also exempted. So in our exemption, we have very first exemption regarding charitable trust, and also the exemption is very important. Charitable trust doing charitable activity. So in short form, I always say CT doing CA. Charitable trust doing charitable activity, that is covered in exemption, and there will be no GST in such kind of charitable activity, even if it is for consideration. So agar main kam paise mein gaon ke buzurg logo ko, if I'm teaching any 65 years age person in rural area, then important is there will be no GST, even if I am charging a concessional fees, no GST, because it is exempted. Okay, very nice. There is one more exemption, and that exemption is for conduct of religious ceremony. So all the pandits and all the priests and all the qazis, so even if it is Jainism, Muslim, or any kind of Hinduism and any Sikh, any religion, there are always some priest or maybe some pandit and everyone. So those people are actually doing religious activity, religious ceremony. So they are havan kund, havan karvana, and maybe shadi, marriage ceremony karvana. These are a religious activity. So those pandits are also exempted. Any kind of religious activity is also exempt under GST. So this is one more interesting exemption. Third exemption is for religious pilgrimage, and that pilgrimage is organized by two important organization. There are two organization. If any kind of pilgrimage is organized by these two, then that is also exempt under GST. Sir, what is this religious pilgrimage? Actually, Tirth Yatra. In Hindi, we says, yaar, Bhagwan ki yatra pe gaye. But only for these two committees. First one is called KMVN. KMVN. It is V. Kumaru Mandal Vikas Nigam. It's a Uttarakhand tourism, and that actually organized Kailash Yatra. And second is Haj Committee, which is responsible for Haj Yatra. So these two religious organization who are organizing this religious pilgrimage, so these are also exempted, but only these two. I'm not saying all the religious pilgrimages are exempted, but these two religious pilgrimages are specially exempted. KMVN and Haj Committee. If any travel or any kind of pilgrimage is organized by these two committees, na, that particular service is also exempt. So for example, there is an Haj Yatra, and all the Hajyatris are that Hajyatra is organized by the Haj Committee at a very concessional rate, like 50% will be reimbursed by the Haj Committee, and remaining 50% will be recovered from the that religious that normal public. So the point is that 50% which I am charging with also will always be exempt. To 50% mein logo se bhi le raha hu na concessional pilgrimage pe le ja ke, that particular amount is also exempt. So this is again very interesting point to understand. What is the next point? Next point is also very important. It is not only for trust under 12AA, it is also for government. So what exactly is written? Service by an old age home. I am talking about old age home. So if the old age home is run by government or 12AA entity, 12AA entity, it's 12AA, not KAA. It's 12AA entity, 12AA entity. So if the old age home is run by government or 12AA entity, then it is also exempt, but the amount of consideration should not be more than 25,000. So if the amount is not more than 25,000, then 12 the government and 12AA entity is also exempt, but the amount they are charging for the monthly membership of old age home should not be more than 25,000. So, koi aisa bahut hi luxury old age home hai jiska mahine ka rent 25,000 se zyada hai, to fir taxable hoga. Otherwise, agar koi aur old age home hai aur uska mahine ka rent 25,000 se kam hai, to but condition is it should be run by central government, state government or 12AA entity. Agar koi old age home ye teeno run nahi kar rahe, if it is done by any private individual or any private company, then that is not exempt. That will be taxable. It is exempt because it is run by government or 12AA, but amount of exemption is, there is an upper cap, and that upper cap is 25,000. If you are charging a rent more than 25,000 per month per member, then of course it will be taxable. It will not be exempt. This is again
very important point to understand. Next important point is agriculture related services. So second exemption is for agri industry. So I think सबको पता है कि agriculture produce पे तो GST वैसे भी नहीं है. So अगर आप बात करोगे तो जो grains हैं, जो हम लोग pulses use कर रहे हैं, अगर वो non branded हैं और अगर वो branded नहीं है और वो अगर unpacked है, there is no GST on atta and wheat and everything. But the point is, what about the services which is relating to agriculture? Like एक किसान अपने खेतों में कितनी सारी services लेता है, क्या वो सारी services taxable होगी, exempt होगी? यहाँ पे किसान कंज्यूमर है और किसान अपनी खेती के लिए मार्केट से बहुत सारी सर्विसेज ले रहा है, तो क्या ये सर्विसेज टैक्सेबल होगी या ये सर्विसेज एग्जेम्प्ट होगी? ये पॉइंट हमारा कवर होता है सेकंड पॉइंट में, एग्रीकल्चर रिलेटेड सर्विसेज. एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कौन कौन सी सर्विसेज है जिनको एग्जेम्प्ट किया हुआ है. नाउ रीड केयरफुली, देयर आर लॉट ऑफ सर्विसेज. द वेरी फर्स्ट सर्विस इज लोडिंग अनलोडिंग स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग ऑफ राइस. तो अगर चावल का लोडिंग अनलोडिंग स्टोरेज या वेयर हाउसिंग किया जा रहा है वो एग्जम्प्ट है. वेयर हाउसिंग ऑफ माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस एग्जम्प्ट है. कल्टीवेशन ऑफ प्लांट और रेयरिंग ऑफ ऑल लाइफ फॉर्म ऑफ एनिमल एक्सेप्ट हॉर्सेस. हॉर्सेस के रेयरिंग को दे आर नॉट, दे डोंट कंसिडर इट एज एग्रीकल्चर. सो एक्सेप्ट हॉर्सेस इफ यू आर रेयरिंग एनी अदर ब्रीड, लाइक यू आर रेयरिंग चिकन फॉर एग्स, or maybe you are rearing silkworms, maybe you are rearing honey bees for honey. All the rearing of animal is also an agriculture related activity except horses. So horses ko chhod ke baki sare animals ka, cattle's ka rearing bhi agriculture produce mana jata hai, but not rearing of horses. So isliye agar koi bhi aapne प्लांट या रेयरिंग ऑफ ऑल लाइफ फॉर्म ऑफ एनिमल्स की है, दैट इज ऑल्सो एन एग्रीकल्चर एक्टिविटी एंड इट इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. और एनी अदर ऑपरेशन विच डज नॉट ऑल्टर द कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ ऐसा काम किया जिससे उसका बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं बदल रहा है. जैसे मैंने ग्रेडिंग कर दी, मैंने गेहूं को ग्रेड कर दिया ए कैटेगरी के और बेटर क्वालिटी के वीट्स को अलग कर दिया और बाकी छोटे छोटे गेहूं और वीट्स को अलग कर दिया. So the point is, it doesn't change the essential character of the product. It is not changing the characteristics of the product, and that's why this activity is also covered under agriculture. What I am explaining you that what are the activities which are covered in agriculture. So all these activities are completely exempt. So loading, unloading, storage of rice is exempt. Warehousing of forest produce is also exempt. Cultivation of plants and rearing of all animals, all the cultivation, harvesting, cutting, this is also exempt. Any operation which is not altering the characteristics of the produce, like gehu gehu hi hai aur chawal chawal hi hai, like rice paddy hai to rice paddy hai, aur like agar aap tea leaves produce kar rahe ho to tea leaves hi hai, characteristics nahi badal raha. So wo sari activities bhi agriculture mein aayegi. Ab kaun si activities nahi aayegi, that is important. Pehli baat, if you are manufacturing tea out of tea leaves, you are manufacturing tea powder from tea leaves, that is not an agriculture activity. क्योंकि आपको बता दूं उस चीज से आपका essential characteristics change हो रहा है. अगर आपका essential characteristics change हो रहा है, that is never considered as agriculture activity. So it is very important to understand that agriculture activity में आपका product का characteristics change नहीं होना चाहिए. So anything which is done in by farmer is actually agriculture produce. But हाँ, एक बार अगर आप उसको किसी फैक्ट्री में ले गए, and if you are changing the characteristics of the product, then that will not be considered as agriculture produce. So this is again very important point to understand. Next point is supply of farm labor. So if there is any labor contractor who is supplying farm labor, that is also covered in agriculture activity, because कहीं ना कहीं ये agriculture activity का part है. Renting, leasing of agro machinery, tractor rent पे ले रहा हूँ, land, vacant land को, जमीन को rent पे ले रहा हूँ, that is also an agriculture activity. Agriculture extension services means knowledge based services, soil ki testing ho rahi hai, experts se services li ja rahi hai, agriculture 300 million. Agriculture produce marketing committee, it's a mandi, hindi mein hum isko bolte hain mandi. So agriculture produce marketing committee is where the farmer can buy or sell their goods, so that particular area is called mandi. So if you are availing the services of mandi or even the agent of mandi, then that is also covered under the exemption. Next, again,
you are doing any activity which is not affecting the nature of the product, like any intermediate process, but it should not affect the essential character of the product, like cutting karna, grading karna, even fumigation karna, dawai chhidakna, koi bhi aisa kaam jisse aapka product agriculture produce mein kaam aane wali koi bhi kaam hai aur usse aapka characteristics nahi badal raha. Important is characteristics should not be changed. To wo bhi agriculture activity mana jayega. Artificial insemination. So insemination is a process where semen is injected in cattle for breeding. So artificial breeding process jo hoti hai wo bhi exempt hai, par again horses kahin bhi cover nahi honge kyunki horses ki sari services ko hum taxable mante hain, horses ko agriculture activity mante hi hain. Agla hai labeling waxing of fruits and vegetables. So you are just labeling something on fruits or waxing of fruits, it doesn't change the characteristics of the fruits. That is also covered in exemption. And one more is storage and warehousing of pulses, fruits and vegetables. So all the agriculture produce ka storage or warehousing bhi iske andar cover ho jayega aur wo sab cheeze bhi iske andar exempt hai. So again it is very important to understand that kisi bhi cheez ko agriculture product kab mana jayega. Simple bhasha mein bolu, if I am explaining it in a very simple manner, then it is very simple. Anything which is done by the farmer usually before selling it into the primary market. Farmer ek product ko फसल को उगाने के लिए उसको प्राइमरी मार्केट तक बेचने से पहले जितनी एक्टिविटीज करता है सब चीजों को एग्रीकल्चर प्रोड्यूस माना गया है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. सो एनी एक्टिविटी इंक्लूडिंग कटिंग, फ्यूमिगेशन, हार्वेस्टिंग, ग्रेडिंग, वॉशिंग, डाइंग, ड्राइंग, एवरीथिंग जो एक फार्मर यूजुअली प्राइमरी मार्केट में सेल करने के पहले करता है, वो जितनी भी एक्टिविटीज है वो सारी एक्टिविटीज प्रोडक्ट को ये सर्विसेज को एग्रीकल्चर रिलेटेड सर्विसेज बनाती है और एग्रीकल्चर रिलेटेड सर्विसेज के ऊपर कभी भी जीएसटी नहीं लगता है. देयर इज नो जीएसटी ऑन एग्रीकल्चर रिलेटेड सर्विसेज बट द इंपॉर्टेंट कंडीशन इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द प्रोडक्ट शुड नॉट बी चेंज एंड दैट एक्टिविटी शुड बी डन यूजुअली बाय द फार्मर बिफोर सेलिंग इट इन द प्राइमरी मार्केट. अगर ये कंप्लाई हो जाती है कंडीशन तो सारी एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज को एग्जम्प्ट मान लिया जाएगा. व्हाट इज अ थर्ड एग्जम्प्शन? थर्ड एग्जम्प्शन इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग. This exemption is basically for education institution. So what this exemption says, first of all, हमको ये समझना पड़ेगा किसे हम education institution मानते हैं. तो chart में अगर हम definition देखें तो education institution में schools और preschools आते हैं. Any education institution providing the course recognized by law. So इसके अंदर हर वो course cover होता है जो कि law में कोई degree देता है. जैसे ICMAI is also an education institution. You know why? Because their degree is recognized by Act of Parliament. It is recognized by the law. So all the institutions, all the colleges, they are providing a lawful degree, a recognized degree, and that's why they are also covered in the second point. So schools are covered, preschools are covered, colleges are covered, even institutes are also covered. Third one is any approved vocational courses. So those institutions who are running any approved vocational courses, which is approved by the Skill Development Ministry of Government of India. So if they are the courses which are approved by the Skill Development, like ITI, Industrial Training Institutes, Polytechnical Colleges, जितने भी होते हैं, जो Mechanical Engineering सिखाते हैं और ITIs बोलते हैं, Industrial Training Institute, they are called approved vocational courses. Skill-based courses जो हैं, which are recognized by the Government of India, they are also covered in this scheme. So the point is, if there is an education institution and that education institution is providing services to whom? To their students, their faculty, their staff, their student, faculty, their staff. Not only that, they are also providing the services of exam or maybe admissions, and they are also providing services to their ex-students. So if there is any school providing services to their students, faculty and staff, or they are providing services regarding conduct of any entrance exam or admission exams, these kind of admission tests, that is also covered. Third is ex-students. So if you are providing services to your ex-students, like migration certificate, a conduct certificate, or kind of any TC. So if you are charging something from your ex-student, that is also covered in the exemption. So what is the exemption? Exemption is given to school, colleges and approved vocational courses. Kis kis cheez ke liye exemption milega? Agar aap koi bhi service, any service, even not only the tuition services, tuition, uniform, books, boarding, bus facility, mess facility, everything.
you are providing any services to your students, faculty and staff, or you are providing any entrance exam or admission exam services, or you are providing services to your students, like you are providing the services of TC and everything, that is also covered, and that is also covered in the exemption. So this is your first exemption. This is very important to understand. Is it clear to everyone? So first of all, who is treated as education institution? Education institution mein aayega aapka school, preschool, colleges, all the institutes which are providing the recognized degree and also approved vocational courses. Isme ab ek bahut important baat hai, important sir, IIM colleges ka naam sabne suna hoga. I hope everybody knows about what is IIM, Indian Institute of Management. Now they have a lot of different courses, like 2-year MBA hota hai jo CAT ke baad hota hai, ya fellow programs hote hain, also 5 years IPM. Okay, now the point is, there is one course run by IIM which is for a duration of less than a year. You know what is the name of that course? That course is called Executive Development Program. If this program is not for the students, this program is basically for executives. So they are also training executives, managers, entrepreneurs. So they have a program called EDP, and they only provide a certificate, participation certificate, and the duration of the course is 1 year or maybe less than 1 year. So in these kind of program, which is run by the IIM for a very short duration, that is not a recognized course, that is, they are not providing the degree, or they are not running any course which is recognized by the law, or it is not approved by any university. So of course, EDP is taxable. So IIM is running a lot of different courses. Of course, they are also providing a graduation degree, or they are also providing a master degree, but EDP is a program which doesn't come with any degree. They just give the certificate. That's why EDP is always taxable, because it's a very short duration course. It is not provides any degree by the law. So it is taxable. Okay, this is one important thing to understand. Second, now I have discussed that agar koi education institution apne students ko, apne staff ko, apni faculties ko, ya apne students ko koi bhi service de raha hai, to wo exempt hoti hai. Now I am taking you to another side. Here, education institution is receiving services, not getting. Receiving, sir, they are not giving the services, they are at the receiver's end. Matlab education institution school service de nahi raha hai, school or education institution services le rahe hain. So what about that, sir? Is there any exemption if any other person is providing service to school, to colleges, to approved vocational courses? Yes. And what are the exemption here it is given? These three exemptions are only for school: transportation, catering and midday meal, and security and housekeeping. If these services are provided to any school, then that will be exempt. So for school, there are three exemptions. So for example, there is an agency. That agency is giving a services of security and maintenance services in the school. So the exemption is also given to that agency. That security agency who is providing services to school will also be exempted. Okay. Conduct of examination, entrance exam or admission. Ye exemption sab ke liye, it is exempt for all. So chahe school ho, colleges ho, approved vocational course ho, agar koi exam conduct kara raha hai, so in that case, it is exempt for all education institution, whether it is school, whether it is colleges, or whether it is approved vocational courses. And supply of online education journal. There is one more service called supply of online education journal. This exemption is only and only for colleges. Agar online journal students ko di ja rahi hai, aur uske liye colleges kisi bahar ki agency se online journals manga rahe hain, so that will be exempt only for colleges, not for schools, kyunki dekho online hai. Now online journals are not given to the school students. They are mainly for college student, wo bhi fashion designing or interior jaise colleges hote hain, unke liye online journals kaam ki hoti hai. School ke liye online journals ka kya role hai? And that's why school ko agar aap online journals supply kar rahe ho, that is not exempt. Online journals will be exempt only for colleges. So it will be for recognized by law colleges and institutions. Okay, so this is one more interesting stream, that is education service.
What's our next exemption? Okay, great. So we have covered 12AA charitable institution. We have covered agriculture. We have covered education. Now next sector is health. Health services. Now we are talking about health services. And what it says, if there is any kind of health services given by any hospital or doctors. So what are the exemption is if there is any kind of health services and it is given by the hospital and doctors. Okay, but the very first question arises is, sir, which hospital and which doctor? So one very important thing is, कोई भी ऐसा वैसा डॉक्टर नहीं चलेगा. He should have a practice or degree, and having a degree or having a practice in recognized practice of medicine. And you know what are the recognized practice of medicine? It is covered by Ayush. I think you have heard this name of Ayush Mantralay, Ministry of Ayush. And you know what is the full form of Ayush? Ayush actually talks about all the recognized practice of medicine. Ayush mein cover hota hai allopathy, Ayush mein cover hota hai ayurveda, Ayush mein cover hota hai yoga, Ayush mein cover hota hai yunani, Ayush mein cover hota hai siddhi, and Ayush mein cover hota hai homeopathy, and Ayush mein ek aur cheez cover hoti hai naturopathy. There are 7 recognized practice of medicine, and if this practice of medicine is actually done by the provided by any hospital or doctors, then their health services will be exempted. So first of all, koi bhi aisa waisa doctor nahi chalega. Doctors should have a proper practice in any recognized practice of medicine. And what is the recognized practice of medicine? There are 7 recognized practice of medicine, and it is in short form, it is called Ayush, but there is one more name, naturopathy. So we have 7. Okay, very nice. Now, the point is, सबसे पहले किसी भी clinical establishment और doctor की services exempt होगी अगर वो recognized practice of medicine की services दे रहा है तो. Yes, great. But one more important thing is, healthcare includes only injury, pain, trauma, and that's why healthcare does not include any kind of hair transplant or plastic surgery. Unless the plastic surgery is required due to any accident or any trauma, any pain or injury or any abnormality. Accident ho gaya, plastic surgery karai, of course it's a necessity, health services mein aayega. Any cosmetic surgery is done which was not necessary, but saab actress bolti mujhe aur sundar dikhna hai, I just want to be more beautiful, so I just want to do any kind of plastic surgery, aapko bata do, that is taxable, that is not exempt. So hair transplant, cosmetic or plastic surgery is exempt hoti hai unless emergency case hai or because of injury karna pad raha hai, otherwise plastic surgery is taxable. So healthcare mein they always says that should be injury, pain, trauma, illness. If there is no injury, there is no pain, if there is no there is no trauma, then it is not a health services. Okay, now the point is, there is one more upper cap, and that is for renting of hospital rooms. This is an amendment, है ना? ये amendment है, ये सब मैं latest एकदम amended बता रहा हूँ. तो हो सकता है ये चीज़ आपने जब पढ़ा हो तब नहीं हो, पर अभी latest amended है. Hospital rooms, there is an upper cap of 5,000. अगर आप 5,000 रुपए से ऊपर का hospital room लेते हैं, तो हम hospital room rent को exempt नहीं करेंगे. So hospital room rent will be exempted only if the amount is not more than 5,000 per day, sir. But ICU और NICU rooms के लिए upper cap नहीं लगेगा, because ICU और NICU rooms का rent of course 5,000 से ऊपर ही होता है, not because it is luxury, because they have a lot of equipment and a lot of machine installed. Otherwise, normally आपका जो normal room है, any private room, the room rent should not exceed 5,000 per day. If it is exceeding 5,000 per day, then it will be taxable, it will not be exempt. Again, this is very important to understand. Got it? So 5,000 से ऊपर होना होगा तो पूरा taxable हो जाएगा, पर ये upper cap NICU और ICU rooms के लिए नहीं लगेंगे. Great. Next is, sir, what about food facility? Yes, one more thing question arises. Sir, आप hospital में जाते हैं तो आपको treatment मिलता है, आपको room मिलता है, खाना भी तो मिलता है patients को,
सो इट्स एन एग्जाम्पल ऑफ कंपोजिट सप्लाई, पूरे को हॉस्पिटल माना जाएगा. जो पेशेंट्स को खाना मिलता है ना, दैट इज कवर्ड इन दी हेल्थ केयर, इट इज ए पार्ट ऑफ हेल्थ केयर एंड दैट्स व्हाट, दैट इज व्हाई इट इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. सो जो पेशेंट को फूड दिया जाता है या पेशेंट को जो मेडिसिन दिया जाता है, दैट इज ए पार्ट ऑफ हेल्थ केयर एंड दैट्स व्हाई इट इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. बट वन मोर इंटरेस्टिंग थिंग, दिस इज एन अमेंडमेंट, लेटेस्ट अमेंडमेंट. गवर्नमेंट इज क्लैरिफाइड दैट IVF इज ऑल्सो इन हेल्थ केयर. IVF दैट इज फॉर प्रेगनेंसी इश्यूज. अगर आप IVF पे जाते हैं और अगर आप IVF फैसिलिटी यूज करते हैं, दैट इज ऑल्सो कवर्ड इन हेल्थ केयर. सो जितने भी IVF सेंटर्स हैं जहां पे प्रेगनेंसी के इश्यूज पूरे तरीके से ठीक किए जाते हैं, गवर्नमेंट अज्यूम दैट इट इज ऑल्सो एन एबनॉर्मलिटी, इट इज ऑल्सो हेल्थ इशू, एंड दैट्स वाई इवन IVF इज कवर्ड एट हेल्थ सर्विसेज. हाउएवर वन मोर इंटरेस्टिंग थिंग इज रिहैब. सर रिहैब में काउंसलर्स होते हैं, जो कि रिहैब मीन्स हिंदी में बोलते हैं नशा मुक्ति केंद्र. रिहैब इज बेसिकली वेयर द एडिक्टेड पीपल आर केप्ट. नाउ द पॉइंट इज, इफ देयर इज एनी रिहैब, देन वेदर द डॉक्टर्स हु आर वर्किंग इन रिहैब, वेदर देयर सर्विसेज इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. दोज डॉक्टर्स आर बेसिकली कॉल्ड काउंसलर्स. सो वॉट दे डज इज दे डू द मेंटल काउंसलिंग ऑफ द all the addicted people. So that rehab is also exempt, but important is that rehab professional who is working in a rehab, that rehab should be run by the government or 12EE entity. So for any rehab professional, if you are a counselor of any rehab, then you will be exempt, but that rehab should be run by any government or 12EE entity. So not all the rehabs are exempt, but all the rehabs which are all the rehab which is run by the government or 12EE, that they will be exempted. But if there is any in private rehab, or if it any rehab run by any private company, then that is not exempt, that will be taxable. So this is a very important exemption. And one more exemption is regarding ambulance. Ambulance services are always exempt. And jaise insano ke doctor exempt hote hain, vets are also exempt. Janwaron ke doctor bhi exempt hote hain. ध्यान रखना, इंसानों के डॉक्टर भी एग्जम्प्ट है और जानवरों के डॉक्टर भी एग्जम्प्ट हैं. तो इंसान और जानवर को बराबर का दर्जा मिला है जीएसटी के अंदर. तो इंसानों के डॉक्टर्स को भी एग्जम्प्शन मिली है और जानवरों के डॉक्टर्स वेटरनरी क्लिनिक्स को भी एग्जम्प्शन मिली है. सो ऑल द वेट्स एनिमल डॉक्टर्स आर ऑल्सो एग्जम्प्ट. सो दिस इज वन इंपॉर्टेंट एग्जम्प्शन दैट इज रिगार्डिंग हेल्थ केयर. सो हेल्थ केयर, एजुकेशन, एग्रीकल्चर, 12EE. वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट एग्जम्प्शन. एंड नेक्स्ट एग्जम्प्शन इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. It is for services provided by government. Government की वो सारी services है जिनको सरकार ने GST में exempt रखा है. So now we have to start with all the services which are provided by the government. और कौन कौन सी services है? सबसे पहले government की municipality और पंचायत की services. अगर government कोई भी municipality और पंचायत services दे रहा है तो वो exempt है. सबसे पहला exemption वो है कि अगर government municipality और पंचायत का काम कर रहा है, so all the local municipality and local panchayat services given by the government are completely exempt. So cleaning the roads, cleaning the drainage line, or picking the waste from households, these all are exempted. Second is, if government is giving guarantee for PSU loans, agar government ne public sector undertakings ke loan ki guarantee kisi bank ko de rakhi hai, to guarantee services bhi government ki exempt ho jayegi. It should be for public sector undertaking loans. अगर गवर्नमेंट किसी पीएसयू की लोन के लिए गारंटी देता है बैंक को, वो सर्विस भी एग्जम्प्ट हो जाएगी. इसके बाद पोस्ट ऑफिस की सर्विसेज भी एग्जम्प्ट होगी, बस सिर्फ ये वाली. कौन कौन सी? पोस्ट कार्ड, बुक पोस्ट, इनलैंड लेटर और ऑर्डिनरी पोस्ट. मैं आपको बता दूं, देयर इज एन अमेंडमेंट इन दिस पर्टिकुलर पॉइंट. कुछ और हुआ करता था पहले एग्जम्प्शन, बट द लेटेस्ट एग्जम्प्शन इज दिस. सो इफ इट्स ए पोस्ट ऑफिस, देन इट विल बी एग्जम्प्टेड. क्या क्या एग्जम्प्ट होगा? पोस्ट कार्ड, बुक पोस्ट, इनलैंड लेटर, ऑर्डिनरी पोस्ट. इसके अलावा जितनी भी पोस्ट ऑफिस सर्विसेज दे रहा है, ऑल द सर्विसेज अदर देन दीज आर एक्चुअली टैक्सेबल. तो सिर्फ यही सर्विसेज एग्जम्प्ट है. इसके अलावा पोस्ट ऑफिस जितनी भी सर्विसेज दे रहा है वो सारी टैक्सेबल होगी. डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की पोस्ट कार्ड, बुक पोस्ट, इनलैंड लेटर एंड ऑर्डिनरी पोस्ट विच इज हैविंग ए वेट ऑफ लेस देन 10 ग्राम, दैट इज ओनली एग्जम्प्ट. बाकी सारी पोस्ट ऑफिस की सर्विसेज टैक्सेबल होगी. नेक्स्ट, अगर गवर्नमेंट कहीं भी रजिस्ट्रेशन करवाने की डिमांड करता है कि आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, लाइक आपको गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, आपको शॉप का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, आपको फैक्ट्रीज एक्ट में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, आपको कंपनीज एक्ट में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, सो ऑल द रजिस्ट्रेशन सर्विसेज ऑफ गवर्नमेंट आर एग्जम्प्ट. टेस्टिंग, कोलेबरेशन, सेफ्टी चेक्स और प्रोटेक्शन ऑफ वर्कर के लिए जितना भी उनका ISI मार्क होता है या जो भी ऐसा मार्क होता है, वो सब एग्जम्प्ट है.
पासपोर्ट वीजा ड्राइविंग लाइसेंस ये सारी सर्विसेज एग्जम्प्ट है. डेथ और बर्थ सर्टिफिकेट सर्विसेज आर एग्जम्प्ट. गवर्नमेंट ऑल्सो चार्जेस मर्चेंट ओवर टाइम चार्जेस फॉर अनलोडिंग एट कस्टम स्टेशन आफ्टर वर्किंग आवर्स. दिन खत्म होने के बाद रात को अगर पोर्ट पे कुछ सामान उतारा जाता है तो गवर्नमेंट चार्जेस एक्स्ट्रा ओवर टाइम चार्जेस फॉर अनलोडिंग, दैट इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. पेनल्टी और टॉलरेंस फीस, अगर कोई गवर्नमेंट ने पेनल्टी लगाई है फॉर एनी नॉन परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, दैट पेनल्टी एंड टॉलरेंस फीस इज ऑल्सो एग्जम्प्ट. सो गवर्नमेंट की लॉट ऑफ सर्विसेज आर एग्जम्प्ट. रजिस्ट्रेशन, टेस्टिंग, कोलाबरेशन, सेफ्टी चेक्स, प्रोटेक्शन और इश्यूएंस ऑफ पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, वीजा, बर्थ सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, मर्चेंट ओवरटाइम चार्जेस, पेनल्टी और टॉलरेंस फॉर नॉन परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ये सारी सर्विसेज एग्जम्प्ट होगी. नेक्स्ट है पोर्ट और एयरपोर्ट रिलेटेड सर्विसेज. मैं आपको बता दूं गवर्नमेंट के पोर्ट्स और एयरपोर्ट्स होते हैं, क्या उनकी सर्विसेज एग्जम्प्ट की टैक्सेबल है? कंप्लीटली टैक्सेबल है, यस. कोई एग्जम्पशन नहीं है, एक ही एग्जम्पशन था मर्चेंट ओवरटाइम चार्जेस का जो मैंने आपको बता दिया, वो भी पोर्ट पे लगता है आफ्टर लोडिंग आफ्टर वर्किंग आवर्स, दैट्स व्हाई. अदरवाइज ऑल द अदर सर्विसेज प्रोवाइडेड एट द पोर्ट और एयरपोर्ट आर कंप्लीटली टैक्सेबल, देयर इज नो एग्जम्पशन फॉर दैट. ओके, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, देयर इज नो स्पेसिफिक एग्जम्पशन फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स. एग्जम्पशन कुछ भी नहीं है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स को लेके. अलग से हम वैसे चार्ट पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स का, तो वहां पे हम रेफर कर लेंगे कौन कौन से एग्जम्पशन यहाँ पे है वो पढ़ने रहेंगे, देन वी विल रेफर दैट. नेक्स्ट सर, व्हाट अबाउट ऑल द अदर सर्विसेज गिवन बाय द गवर्नमेंट? सो गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हमने पढ़ ली, कौन कौन सी एग्जम्प्ट है, कौन कौन सी टैक्सेबल है, वो तो हमने बात कर लिया. बट सर, व्हाट अबाउट ऑल द अदर सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट? अ लॉट ऑफ सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट. सर, व्हाट अबाउट दैट? फर्स्ट ऑफ ऑल, क्या वो गवर्नमेंट गवर्नमेंट को दे रही है? अगर हाँ, तो पूरी तरह से एग्जम्प्ट होगा. द सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट एंड दे आर provided to the government. So both sides are government. Maybe first one is central, another is state. Maybe one is state, another is central. That will be completely exempt. Second, any kind of renting of immovable property. If there is a renting of immovable property, then it will be taxable. But we will discuss it later. And what is the exact exemption? What are the point regarding renting of immovable property? That I'll discuss later. Yeah, I'll tell you what is the exact clause of renting of immovable property. Okay. Now moving towards the next, if the government is providing all other services to non-business entity, like for general public, it will be completely exempt. So except all the discussion that we have done, if there is any other service and it is provided to public, general public, it will be exempt. What kind of government services are taxable? So all the other services, if they are provided to any business entity and that business entity is having turnover more than the registration limit, and the consideration charge is more than 5,000, then it will be taxable. So what exactly is taxability? What we have discussed in government chart, it is very important to understand. Look at the chart. First of all, if government is providing municipality panchayat services, that is exempt. Guarantee services completely exempt. Department of Post, these are services are exempt. All other are taxable. Registration, testing, collaboration, birth certificate, they all are exempt. Port airport is completely taxable. Transportation of goods is, we will discuss it later in our transportation chart. All the other services which are provided to government by government is exempt. Provided by government to business entity or to non-business. Non-business is also exempt. Only business entity is taxable and it should be a bigger business entity having a turnover more than 40-20 lakh, and also the consideration amount is 5,000. Hindi mein agar bolu to ek line mein baat samjha sakta hu. बाकी जितनी भी सर्विसेज गवर्नमेंट की बच गई है वो सिर्फ और सिर्फ तब टैक्सेबल होगी जब उसका टर्नओवर लिमिट 40-20-10 लाख रुपीस को क्रॉस कर रहा है, ऐसे बिजनेस एंटिटी को दिया है. एंड वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग इज कि इसमें आपका जो कंसिडरेशन है वो 5,000 से ज्यादा का है. इफ यू आर एबल टू फॉलो ऑल दीज कंडीशन देन ओनली इट विल बी टैक्सेबल, अदरवाइज इट विल ऑलवेज बी एग्जम्प्ट. So generally the government services are exempted, but it will be taxable if it is given to the business entity, a big business entity having a turnover more than 40 lakh. And important thing is consideration is more than 5,000. Then only it will be taxable, otherwise it will be exempted. Great. So this is one more interesting point to understand. This is exemption regarding all the services provided by government. Great. One more exemption is all the services provided to government.
यहाँ पे हम उन सर्विसेज की बात कर रहे हैं जहां गवर्नमेंट को सर्विसेज दी जा रही है. गवर्नमेंट इज नॉट द सप्लायर, गवर्नमेंट इज द रिसीवर. सो नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट दोज सर्विसेज वेयर गवर्नमेंट इज द रिसीवर. सो अगर गवर्नमेंट रिसीवर एंड पे है तो क्या क्लॉज लगेगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. लिसन, फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ द गवर्नमेंट इज रिसीविंग सर्विसेज, देन प्योर, आई एम टॉकिंग अबाउट प्योर लेबर सर्विसेज. अगर गवर्नमेंट प्योर लेबर सर्विसेज ले रहा है म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के काम के लिए, सो वॉट दे हैव, दे गिव ए कॉन्ट्रैक्ट ऑफ लेबर कॉन्ट्रैक्ट टू एनी अदर पर्सन. म्युनिसिपैलिटी और पंचायत का कोई काम आ गया और उन्होंने वो काम किसी और को लेबर को कॉन्ट्रैक्ट पे दे दिया, सो दैट इज एग्जम्प्ट. तो अगर कोई कॉन्ट्रैक्टर, लेबर कॉन्ट्रैक्टर गवर्नमेंट को सर्विसेज दे रहा है और वो सर्विसेज दे रहा है म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के काम को लेके, तो एग्जम्प्शन है. दूसरा, अगर कोई वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर है, वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर कौन होता है, जो मटेरियल और लेबर का कॉन्ट्रैक्ट साथ में लेता है, इसमें न केवल वो लेबर सप्लाई करता है, लेबर के साथ मटेरियल भी सप्लाई करता है, दैट पर्सन इज कॉल्ड वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट. तो अगर कोई वर्क कॉन्ट्रैक्टर है तो वो भी एग्जम्प्ट होगा अगर गुड्स की वैल्यू 25% से ज्यादा नहीं है. मतलब उस टोटल कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू में मटेरियल का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 25% से ज्यादा नहीं हुआ और वो काम भी म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के लिए किया जा रहा है, तो वो काम भी एग्जम्प्ट होगा. तो पहली बात, म्युनिसिपैलिटी और पंचायत सर्विसेज तो एग्जम्प्ट होती है, उनके प्योर लेबर कॉन्ट्रैक्ट और उनके वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट जहां पे मटेरियल की वैल्यू 25% से ज्यादा नहीं है वो भी एग्जम्प्ट होते हैं. नेक्स्ट इज एग्जम्पशन बाय फेयर प्राइस शॉप्स. कंट्रोल की शॉप्स जो होती है, फेयर प्राइस शॉप्स जो होती है, जहाँ पे हम राशन कार्ड की दुकानें जो होती है, राशन वाली दुकानें जो होती है, उनकी सर्विसेज गवर्नमेंट को दी जा रही है, वो एग्जम्प्ट है. नेक्स्ट वन इज इफ द सर्विसेज आर प्रोवाइडेड टू गवर्नमेंट रिगार्डिंग इंश्योरेंस एंड 100% प्रीमियम इज पेड बाय द गवर्नमेंट. अगर गवर्नमेंट कोई इंश्योरेंस ले रही है और पूरा प्रीमियम गवर्नमेंट ही दे रही है तो वो भी एग्जम्प्ट होगा. तो इफ देयर एनी सर्विसेज विच आर प्रोवाइडेड टू government and it, the services is regarding insurance, then 100% premium will be paid by the government, then it will be exempt. And if there is any kind of training program where 75%, so interesting thing is, insurance mein bola hai 100% expense government ko bear karna padega, jabki training program mein bola hai ki training hai, to 75% ya more expenses government ko bear karne padenge, 75% or more. अगर 75% या उससे ज्यादा एक्सपेंसेस गवर्नमेंट बेयर कर रही है तो वो एग्जम्प्ट होगा, और इंश्योरेंस में 100% एक्सपेंसेस अगर गवर्नमेंट बेयर कर रही है तो एग्जम्प्ट होगा. सो दीज आर दी सर्विसेज विच आर प्रोवाइडेड टू गवर्नमेंट. सो दीज आर दी फाइव नेम्स, प्योर लेबर कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज एंड वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज, बट इंपॉर्टेंट इट शुड बी रिलेटेड टू पंचायत एंड म्युनिसिपैलिटी, एंड द अमाउंट ऑफ गुड्स शुड नॉट बी मोर देन 25% ऑफ द टोटल वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. Second is fair price shops. Third one is insurance scheme where the 100% amount is borne by the government. And last one is any kind of training program where 75% or more expenses is basically government is borne by the government. So these are the point, and if these conditions are fulfilled, then these services are also exempt. So services received by government will also be exempted. What is the next exemption? Next exemption is regarding construction. What it says? The services, pure labor contract services. Service कौन सी ली है? Service है pure labor contract. So कोई भी person अगर labor contract services दे रहा है, so it will be exempt if the houses which are constructed are under Pradhan Mantri Awas Yojana or if it's a single house. So agar koi construction ke liye pure labor contract services de raha hai, so that service will be exempt, but the service should be used for either houses under PMAY Pradhan Mantri Awas Yojana or it's a single house. So agar mera ghar ban raha hai aur main agar kisi labor contractor se प्योर लेबर कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज ले रहा हूँ तो ऑफकोर्स उसकी सर्विस एग्जम्प्ट होगी क्योंकि मेरा सिंगल हाउस बन रहा है. पर एक बिल्डर है, वो बहुत बड़ी टाउनशिप बना रहा है, तो प्योर लेबर कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज से तब एग्जम्प्ट होगी जब वो टाउनशिप पीएमएवाई के अंदर बन रही है.
प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर बन रही है, अगर वो टाउनशिप पीएमएवाई में नहीं है तो सर्विस एग्जम नहीं होगी, वो सर्विस टैक्सेबल हो जाएगी. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट दैट टाउनशिप शुड बी कंसिडर्ड अंडर पीएमएवाई. अदरवाइज लेबर कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज अगर किसी सिंगल हाउस के लिए है या पीएमएवाई वाले घरों के लिए तो ही एग्जम्प्ट होगा, अदरवाइज वो एग्जम्प्ट नहीं होगा. दूसरा, अगर कंस्ट्रक्शन ट्यूबवेल को एक्सटेंड करने के लिए फार्मर के यहाँ किया जा रहा है, यदि कंस्ट्रक्शन इज डन बाय एनी इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटी, कोई इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है, वो इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना चाहता है फार्मर के ट्यूबवेल तक और उसके लिए उसने कुछ कंस्ट्रक्शन का काम एक्स्ट्रा किया है, वो एग्जम्प्ट होगा. एंड थर्ड, यदि कंस्ट्रक्शन इज रिगार्डिंग पीडीआर एफएसआई, अगर आपने कोई लीज पे जमीन दी है या फिर आपने कोई डेवलपमेंट राइट ट्रांसफर किए हैं तो एग्जम्प्ट होगा. शर्त यह है कि जब वो प्रॉपर्टी बन रही है तो उसके ऊपर जीएसटी पे करना पड़ेगा. अगर मैं जमीन किराए पे किसी को लीज पे दूं और कोई और बंदा उसके ऊपर फ्लैट्स बना के उसको सेल कर रहा है तो मेरी लीज पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, अगर फ्लैट सेल करने पे टैक्स लग रहा है तो. सो अगर फ्लैट सेल होके फ्लैट पे टैक्स लग रहा है तो जमीन के लीज पे आपको कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है. ये एक और इंपॉर्टेंट एग्जम्पशन है. सो ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट और लीजिंग विल बी एग्जम्प्ट, बट द पॉइंट इज द बिल्डर हु इज कंस्ट्रक्टिंग दैट बिल्डिंग इज एक्चुअली पेइंग टैक्सेस ऑन कंस्ट्रक्शन, तो फिर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के ऊपर भी टैक्स नहीं लगेगा. नेक्स्ट इज बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज, उसमें क्या क्या एग्जम्पशन है उनको हमको डिस्कस करना है. बैंक्स और फाइनेंशियल के लिए क्या क्या एग्जम्पशन है. सबसे पहला एग्जम्पशन है इंटरेस्ट और डिस्काउंट. अगर बैंक इंटरेस्ट और डिस्काउंट जो है वो कमाते हैं, द इनकम ऑफ बैंक इज फ्रॉम इंटरेस्ट एंड डिस्काउंट, लोन्स और एडवांसेस दे रहे हैं सब और उसके बदले में बैंक को क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट और डिस्काउंट, दैट इज एग्जम्प्ट. सेकेंड, अगर बैंक और बैंकों के बीच में या बैंक और फॉरेन करेंसी ब्रोकर्स के बीच में करेंसी एक्सचेंज है, कहीं पे भी कंज्यूमर नहीं है, इंटर से एक्सचेंज बिटवीन बैंक एंड ब्रोकर्स, सो एक बैंक दूसरी बैंक से करेंसी बाय कर रहा है, कोई बैंक दूसरी बैंक से करेंसी सेल कर रहा है, तो वो एग्जम्प्ट होगा क्योंकि यहाँ पे कस्टमर के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं है. तीसरा, जनधन योजना जो होती है जिसके अंदर एक सेविंग अकाउंट जीरो बैलेंस के साथ ओपन किया जाता है, उस जनधन योजना के अंदर जो अकाउंट ओपन होते हैं जीरो बैलेंस वाले, उनके बैंक चार्जेस पे भी कोई जीएसटी नहीं है. तो नॉर्मली द बैंक चार्जेस आर टैक्सेबल, बट इफ द अकाउंट आर ओपन अंडर जनधन योजना देन दोज अकाउंट्स विल बी एग्जेम्प्टेड. फाइनली, इफ देयर इज एनी बैंक चार्जेस फॉर कार्ड्स ट्रांजैक्शन, इफ आई एम स्वाइपिंग एनी कार्ड एंड बिकॉज ऑफ दैट बैंक इज चार्जिंग इट्स स्पेसिफिक चार्जेस फॉर कार्ड स्वाइप फ्रॉम दैट वेंडर, अगर मैं किसी दुकान पे गया एंड आई बॉट समथिंग एंड आई बॉट एंड आई यूज दैट कार्ड, सो द वेंडर हैज टू पे सम बैंक चार्जेस, दैट बैंक चार्जेस विल बी एग्जम्प्ट इफ द अमाउंट स्वाइप्ड इज नॉट मोर देन 2000. सो कार्ड स्वाइप अगर किया है और मैंने 2000 रुपए से ज्यादा का कार्ड स्वाइप नहीं किया है तो जो कार्ड स्वाइप के चार्जेस हैं वो भी पूरी तरह से एग्जम्प्ट हो जाएंगे. ध्यान रखना द सेटलमेंट अमाउंट, ट्रांजेक्शन अमाउंट शुड नॉट बी मोर देन 2000. सो ये एक और एग्जम्प्शन मिलेगी. There is one more exemption, शायद वो चार्ट में कवर नहीं हुई है. It is regarding business facilitator. कहीं तो कवर हुई है. Yes, here. If there is a service provided by the business facilitator to the banking company, that is also exempt. Services provided by the business facilitator to the banking company, or a business facilitator rural area में. Who is BF? Who is BC? Business facilitator and business correspondent are basically the marketing agent of the bank. They actually facilitate the opening of accounts, doing some transactions in the rural area. So they are called BF or BC, business facilitator, business correspondent. If they are giving any services to the bank, then their services are also exempt. Inki services bhi puri tarah se exempt ho jayegi. Uske upar bhi koi tax nahi lagega. Next exemption, agar hum baat kare, to banking ho gaya. Uske baad aati hai kuch specified bodies jinki services exempt ki hui hai. Kaun kaun si hai ye? Listen, ESIC. Employee State Insurance Corporation, इनकी सर्विसेज एग्जम्प्ट है, ईपीएफओ की सर्विसेज एग्जम्प्ट है, कोल माइनिंग पीएफओ की सर्विसेज एग्जम्प्ट है, नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट, देयर सर्विसेज आर एग्जम्प्ट, एम्बेसीज, तो ऑल द फॉरेन एम्बेसीज आर एग्जम्प्ट, नेशनल सेंटर फॉर कोल्ड चेन डेवलपमेंट, देयर सर्विसेज आर ऑल्सो एग्जम्प्ट, इसरो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, Antrix Corporation of India and New Space India Limited. They, those three companies are basically relating to satellite launching.
So satellites are launched by ISRO, Antariksh Corporation, New Space India Limited. So their services of satellite launching is also exempt. So these are some organizations whose services are completely exempt. Okay. Next exemption is regarding insurance. So insurance sector is like that, जिसमें बहुत सारी schemes के नाम है बस. हमको सिर्फ नाम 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 पढ़ने schemes के. उसके अंदर सिर्फ schemes के बहुत सारे नाम दिए हुए और कुछ भी नहीं दिया हुआ है. तो इसीलिए ये इंश्योरेंस की जो स्कीम्स है उसके नाम सिर्फ आप एक बार चार्ट से रीड कर लीजिए. आपको कुछ नहीं करना है. ये जो चार्ट्स हैं इनका A3 साइज में प्रिंटआउट निकलवा लीजिएगा. सो किसी भी प्रिंटआउट शॉप पे जाइएगा और A3 साइज में इन चार्ट्स के प्रिंटआउट निकलवा लीजिए. दीज चार्ट्स आर वेरी वेरी कन्वीनियंट एंड इससे आपको सिर्फ ये इंश्योरेंस स्कीम्स के नाम रीड करने. सो मैं उसको यहाँ पे अभी कवर नहीं कर रहा हूँ. नेक्स्ट पॉइंट इज ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स. So why can't we take a break of 5 minutes? I just want to take a break of 5 minutes. एक 5 मिनट का छोटा water break लेते हैं and then we'll start with another exemption. So just have a 5 minute short water break and then we'll start again with the exemption. So have a 5 minute short break. हेलो
Okay, so we can start. Just give me a second. We can start. Hello guys, so just a second, I'm just connecting it to my screen. Just give me a second. ओके, आई थिंक नाउ माय स्क्रीन इज विजिबल और सब लोगों ने पानी वानी पी लिया होगा, चाय वाय भी पी ली होगी. सो हम लोगों ने कौन कौन सा एग्जम्पशन कवर कर लिया है? वी हैव कवर्ड अ लॉट ऑफ एग्जम्पशंस. कौन कौन से एग्जम्पशंस हम लोग कवर कर चुके हैं अगर हम एक बार बात करें तो? वी हैव कवर्ड हॉस्पिटल, वी हैव कवर्ड चैरिटेबल, वी हैव कवर्ड एजुकेशन, वी हैव कवर्ड हेल्थ केयर, we have covered services provided by government, we have covered construction services, we have covered banking and financial services, we have covered services provided by the specified bodies like ESIC, EPFO and all the services. मैंने अभी आपको बोला life insurance और general insurance को आप लोगों को एक बार read करना है क्योंकि इसमें सिर्फ insurance schemes के name है, उसके अलावा उसके अंदर कुछ भी नहीं है जो अलग से read करने का है, तो आप लोग आराम से घर पे read कर सकते हैं. Finally इसके बाद नेक्स्ट इज ट्रांसपोर्टेशन, और ट्रांसपोर्टेशन के अंदर मैंने आपको बोला था ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की बात हम पहले करेंगे, देन वी विल स्टार्ट विद ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स. और अगर हम पहले ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की बात करें तो वी कैन कवर ट्रांसपोर्टेशन बाय एयर, वाटर एंड रेलवे.
So these are the exemption for air, water and railway. So if I'm talking about the air, so import cargo is exempt in case of air. तो अगर कोई इंपोर्ट कर रहा हूं मैं कार्गो का एयर से तो वो एग्जम्प्ट है. सेकंड, एक्सपोर्ट कार्गो इज एग्जम्प्टेड अंडर एयर एंड वाटर. सो इफ यू आर एग्जम्प्टिंग, इफ यू आर एक्सपोर्टिंग कार्गो देन इट इज कवर्ड, इट इज एग्जम्प्ट इफ इट इज फ्रॉम एयर एंड वाटर. स्पेसिफाइड गुड्स इज एग्जम्प्टेड फॉर वाटर, एयर, वाटर, रेलवे एंड रोड्स. So what is the specified goods? List down, write down these names. Agriculture produce, relief material, defense and military equipments, newspaper headlines, organic manure, milk, salt, food grains and pulses. These are some specified goods. Or agar inka transportation kiya jata hai, if these goods are transported either by water, railway or road, all three are exempt. So agar ye jo goods hain, these goods are basically necessity goods. Agriculture produce, relief material, defense of military equipments, newspapers, organic manure, milk, salt, food grains and pulses and rice. These all are the specified goods. Or agar ye specified goods either by road or by water or by railway agar ye transport hota hai, so that is completely exempt. इन्हें भी एग्जम्प्ट किया गया है बिकॉज द नेचर ऑफ गुड्स इज लाइक दैट कि वो इमरजेंसी और नेसेसिटी वाले गुड्स है, दैट्स व्हाई देयर ट्रांसपोर्टेशन इज आल्सो एग्जम्प्टेड. सो इंपोर्ट कार्गो इज एग्जम्प्ट बाय एयर, एक्सपोर्ट कार्गो इज एग्जम्प्ट बाय एयर एंड वाटर, स्पेसिफाइड गुड्स आर एग्जम्प्ट बाय वाटर, रेलवे एंड रोड एंड इनलैंड वाटरवेज आर ऑल्सो एग्जम्प्ट. सो इफ यूर गुड्स आर ट्रांसपोर्टिंग थ्रू इनलैंड वाटरवेज, यू आर ट्रांसपोर्टिंग इट्स थ्रू रिवर्स और लेक्स or ponds, then they are also exempted. So what are the exemption? For air, only import cargo is exempt. For air and water, export cargo is exempt. Specified goods are exempt for water, railway and road, and inland waterways are also exempt. Now we can discuss mainly about road. So we are now discussing mainly if the goods are transported by truck. Yeah, road. So now again, road have three mode of transport. Either I am transporting is by courier services are always taxable. Agar kuch bhi courier ho raha hai to completely taxable hoga. Second is if the transportation of goods by road is not through courier, then whether it is through GTA. What is GTA? GTA is called goods transport agencies. So if the goods are transported by GTA, GTA means any goods transport agency. So if it is by GTA, then it is again taxable. But if there is no GTA, there is no courier, there is unorganized mode of transport, like a single auto wala hai jo aapke goods ko kahin se kahin le ja raha hai, to wo puri tarah se exempt ho jayega. GTA kaun hota hai? Ek proper transport agency hoti hai, ek office hota hai, ek proper consignment note issue karta hai, wo GTA kehlata hai. Aur GTA ke liye ek important cheez hai dhyan rakhna, GTA agar kisi specified person ko services de raha hai. Who are the specified person? इसके नाम है फैक्ट्री, सोसाइटी, इसमें आ जाएगा फैक्ट्री, सोसाइटी, इसमें आ जाएगा पार्टनरशिप फर्म, या फिर इसमें आ जाएगा कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन. अगर उनको सर्विस दे रहा है तो ये जीटीए की सर्विसेज पूरी तरह से टैक्सेबल होती. पर अगर जीटीए किसी अनरजिस्टर्ड इंडिविजुअल या किसी अनरजिस्टर्ड कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को सर्विसेज दे रहा है तो जीटीए की सर्विसेज पूरी तरह से एग्जम्प्ट होती है. तो GTA किनको सर्विस दे रहा है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर GTA किसी स्पेसिफाइड पर्सन को सर्विस दे रहा है, हु आर दी स्पेशल पर्सन? फैक्ट्री, सोसाइटी, पार्टनरशिप फर्म, बॉडी कॉर्पोरेट, रजिस्टर्ड एंटिटीज, दे आर स्पेसिफाइड पर्सन. इनको अगर GTA सर्विस दे रहा है तो ये टैक्सेबल है. और अगर GTA किसी अनरजिस्टर्ड इंडिविजुअल को सर्विसेज दे रहा है या किसी अनरजिस्टर्ड कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को सर्विसेज दे रहा है या किसी गवर्नमेंट TDS डिडक्टर को सर्विसेज दे रहा है तो सर्विसेज हो जाएगी पूरी तरह से एग्जम्प्ट. सो GTA किनको सर्विस दे रहा है, दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. सो इफ द गुड्स आर ट्रांसपोर्टेड बाय एयर, देन ओनली इम्पोर्ट कार्गो इज एग्जम्प्ट. If the goods are transported by water, then import and export both cargo is exempt for air and water both. If the goods are of nature of specified goods, then it is exempted for water, railway and also road.
Now, what are the list of specified goods? These are the list of specified goods: agriculture produce, relief material, defense, newspaper, magazines, organic manure, milk, salt, food grains, pulses, rice. Or अगर कोई GTA नहीं है और कोई courier है तो भी taxable होगा. Sir, अगर वो GTA भी नहीं है, courier भी नहीं है, तो वो completely exempt होगा. So this is again very interesting thing to understand regarding transport of goods. Next exemption is transport. अगर कोई passenger transportation कर रहा है तो उसके लिए exemption क्या क्या है. सबसे पहले, if transportation by northeast states, अगर transport air के through हो रहा है and it's economy class ticket है, तो northeast states के economy class ticket पूरी तरह से exempt होंगे. Second is if the if the services is under RCS scheme, अगर government को regional connectivity scheme, that is Udaan योजना के अंदर service दी जा रही है, तो उसका भी exemption मिलता है. So if the airport is covered under RCS, Udaan योजना में अगर airport cover होता है, तो वहां पे जो services दी जा रही है वो भी exempt होगी. तीसरा, if the transportation is by railway except AC coaches, so रेलवे के जितने भी नॉन एसी कोचेज हैं उसकी पैसेंजर टैक्सेशन, पैसेंजर सर्विसेज एग्जेम्प्ट होती है. नॉन एसी रेलवे कोचेज एग्जेम्प्ट होते हैं. चौथा, मेट्रो, मोनो और ट्रैम, अगर कोई मेट्रो है, मोनो है, ट्रैम है, वो भी एग्जेम्प्ट होगी. इनलैंड वाटरवेज पैसेंजर के लिए भी एग्जेम्प्ट होंगे. मीटर कैब ऑटो रिक्शा एग्जेम्प्ट होंगे, पर अगेन ध्यान रखना, अगर ये मीटर कैब ओला उबर है तो टैक्सेबल होता है, क्योंकि वो फिर रेडियो टैक्सी मानी जाती है. तो ओला उबर की टैक्सीज टैक्सेबल होती है, पर मीटर कैब है, ऑटो रिक्शाज है, वो एग्जेम्प्ट होता है. नॉन एसी स्टेज कैरेजेस, नॉन एसी बसेस जितनी भी होती है जो आपको स्टेशन से स्टेशन पे छोड़ती है, वो सब एग्जेम्प्ट होती है. और अगर कोई भी बाय वाटर आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट है बट टूरिज्म नहीं है, ट्रांसपोर्ट के लिए अगर आप बाय वाटर कोई शिप या किसी वेसल में ट्रांसपोर्ट करते हो, तो वो भी एग्जेम्प्ट होगा. तो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज में क्या क्या एग्जेम्प्शन है. फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप नॉर्थ ईस्ट के स्टेट, सेवन सिस्टर्स और बग्डोगरा है, वहां जा रहे हैं, वहां से आ रहे हैं, तो उसके इकोनॉमी क्लास टिकट्स एग्जेम्प्ट होंगे, इकोनॉमी क्लास टिकट्स एग्जेम्प्ट होंगे. दूसरा, अगर कोई गवर्नमेंट है और अगर वो आरसीएस एयरपोर्ट के अंदर सर्विसेज दे रही है, अगर कोई गवर्नमेंट और रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के अंदर सर्विसेज दी जा रही है, तो 3 सालों तक एग्जेम्प्ट होगी. तीसरा है, अगर आप कोई नॉन एसी रेलवे कोचेस से सर्विस दे रहे हो, सो जितने भी रेलवे है उसके नॉन एसी टिकट्स एग्जेम्प्ट होते हैं. चौथा है, अगर कोई मेट्रो, मोनो, ट्रैम है, तो वो पूरी तरह से एग्जेम्प्ट होता है. पांचवा है, कोई इनलैंड वाटरवेज है, मीटर्ड कैब ऑटो रिक्शाज और रिक्शाज है, नॉन एसी स्टेज कैरेजेस है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट इन वेसल अदर देन टूरिज्म पर्पस, टूरिज्म नहीं, उसके अलावा अगर आप कोई भी वाटर ट्रांसपोर्ट यूज कर रहे हो पैसेंजर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, तो वो एग्जेम्प्ट होगा, पर रेडियो टैक्सी, ओला, उबर टैक्सेबल होते हैं, वो एग्जेम्प्ट नहीं होता है. तो ये ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स की भी सारी एग्जेम्प्शन हम लोगों ने पढ़ ली. तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर हो गया, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स हो गया, गवर्नमेंट हो गया. एक और सर्विस है जिसकी बात हम कर सकते हैं, लीजिंग. ये क्या है? एक्चुअली ये है इंडस्ट्रियल प्लॉट्स और फाइनेंशियल प्लॉट्स की लीजिंग. और कोई गवर्नमेंट एंटिटी जिसमें 20% या उससे ज्यादा की ओनरशिप गवर्नमेंट की है, अगर वो कोई भी इंडस्ट्रियल प्लॉट या ट्रांसफाइनेंस हब के प्लॉट्स की लीजिंग करती है, तो उसका जो अपफ्रंट अमाउंट होता है वो भी पूरी तरह से एग्जेम्प्ट होगा. एंड इट शुड बी अ लॉन्ग टर्म लीज ऑफ 30 ईयर्स. So if there is any upfront amount like some premium you are charging for giving the land on lease for 30 or more year for industrial plots or for plots of financial business, and that is done by any government body which is having 20% or more ownership of government, then that particular leasing is completely exempt. Isko bhi exempt kiya gaya hai. Next exemption hai hiring of motor vehicle ka. अगर मैं गाड़ी किराए पे दूं तो क्या एग्जेम्पशन मिलेगी. फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपने 12 पैसेंजर से ज्यादा का व्हीकल, मतलब 13 पैसेंजर वाला व्हीकल या उससे बड़ा व्हीकल अगर STUs को किराए पे दिया है. नाउ हु इज STUs? स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग. सो आई एम गिविंग ऑन हायर ए मोटर व्हीकल टू STUs, स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग, तो पूरी तरह से एग्जेम्प्ट होगा. अगर मैंने कोई मोटर व्हीकल GTA, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, इसको कोई ट्रक किराए पे दिया है, तो उसका रेंट हायर चार्जेस एग्जेम्प्ट होता है, उसके ऊपर कोई GST नहीं लगता है. नेक्स्ट, अगर मैंने कोई स्कूल बस के लिए बस किराए पे दी है, मतलब मैंने बस किराए पे दी है किस चीज के लिए, फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट्स, दैट इज ऑल्सो एग्जेम्प्ट. एंड फाइनली, अगर मैं कोई इलेक्ट्रिक बस किसी लोकल अथॉरिटी को किराए पे दे रहा हूँ, इफ आई एम गिविंग इलेक्ट्रिक बस ऑन रेंट टू लोकल अथॉरिटी, दैट इज ऑल्सो एग्जेम्प्ट. सो दिस इज वन
another important exemption regarding hiring of motor vehicles. Okay, so there are four exemptions regarding hiring. If I'm giving a bus on hire to STU, if I'm giving a truck on hire to GTA, if I'm giving a bus on hire to any transportation of students bus, and finally, if I am giving an electric bus on hire to local authority, they all are exempt. Unke upar bhi GST nahi lagega. That is also another important exemption. Next exemption is for legal services, lawyers ke liye. Agar lawyer hai ya koi arbitral tribunal hai ya koi advocate hai, agar wo koi bhi apni service kisi big business entity, sorry, kisi no business entity, matlab kisi personal, किसी पर्सन को इंडिविजुअली देता है, या अगर किसी ऐसी बिजनेस एंटिटी को देता है जो कि टर्नओवर बहुत ही कम कर रही है, या गवर्नमेंट को देता है या एडवोकेट को देता है, तो अगर कोई लॉयर ट्रिब्यूनल, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल या लॉयर अपनी सर्विसेज नॉन बिजनेस, स्मॉल बिजनेस, गवर्नमेंट या एडवोकेट को देता है तो पूरी तरह से एग्जम्प्ट होगी. आपको बता दूं टैक्सेबल सिर्फ कब होगी, जब या तो वो किसी ऐसी बिजनेस एंटिटी को सर्विसेज दे रहा है जिसका टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है, 40 लाख, 20 लाख और 10 लाख की रजिस्ट्रेशन लिमिट से ज्यादा का टर्नओवर है. अगर इससे ज्यादा का टर्नओवर है तो उस केस में बिग बिजनेस एंटिटी मानी जाती है, और आर्बिट अगर एडवोकेट उनको सर्विसेज दे रहा है तो पूरी तरह से टैक्सेबल होता है. अगर एडवोकेट सर्विस दे रहा है किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को, डिवोर्स लॉयर है, हस्बैंड वाइफ को सर्विसेज दे रहा है, या किसी छोटे बिजनेस को सर्विसेज दे रहा है, या एक एडवोकेट किसी दूसरे एडवोकेट को सर्विस दे रहा है, या कोई एडवोकेट किसी गवर्नमेंट को सर्विसेज दे रहा है, तो मैं बता दूं ये पूरी तरह से एग्जम्प्ट है, पूरी तरह से एग्जम्प्ट है. टैक्सेबल सिर्फ कब है, जब या तो एडवोकेट सर्विसेज दे रहा है किसी बिग बिजनेस को, या कोई सीनियर एडवोकेट सर्विसेज दे रहा है किसी एडवोकेट को. If he is a senior advocate and he is giving services to advocate, then only it will be taxable. Otherwise, it is not taxable. Advocate to advocate exempt hai. Senior advocate agar advocate ko services de raha hai, toh taxable hogi. So this is again a very important exemption regarding legal services. So ye bhi humne pura ka pura exemption ke andar point cover kar liya. Sir, aur exemptions hai kya? Yes, another chart. Agle chart mein aapko aur exemption milegi niche other GST exemptions ke naam pe. इसमें हमारे पास पहले पहले एग्जम्पशन आ रही है स्पोर्ट्स एंड स्किल रिलेटेड जितनी भी एग्जम्पशंस हैं वो, और उसमें क्या क्या एग्जम्पशन है. सबसे पहले अगर स्पॉन्सरशिप सर्विसेज दी है मैंने इन इवेंट्स के लिए, नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन, एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज, इंटर यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बोर्ड, स्कूल गेम्स फेडरेशन ऑफ इंडिया, ऑल इंडिया स्पोर्ट्स काउंसिल फॉर डेफ, पैरा ओलंपिक कमिटी ऑफ इंडिया, स्पेशल ओलंपिक भारत, सेंट्रल सिविल सर्विसेज बोर्ड, नेशनल गेम्स बाय इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, पंचायत, युवा क्रीड़ा खेल अभियान, अगर इन स्कीम्स के अंदर मैंने कोई भी स्पॉन्सरशिप सर्विसेज दी है और इन्होंने वो इवेंट ऑर्गेनाइज किया है तो दैट स्पॉन्सरशिप सर्विसेज विल बी एग्जम्प्ट. So these sponsor services will be exempt if the event is organized by National Sports Federation, Association of Indian University, Inter University Sports Board, School Games Federation, All India Sports Council, Paralympic Committee of India, Central Civil Services Board, National Games by Indian Olympic Association, Panchayat Yuva Krida Khel Abhiyan Scheme. इन स्कीम्स के अंदर कोई इवेंट ऑर्गेनाइज हो रहा है और उसमें अगर मैं स्पॉन्सरशिप सर्विसेज दे रहा हूँ तो वो कंप्लीटली एग्जम्प्ट मानी जाएगी. सेकेंड, अगर मैं कोई स्किल डेवलपमेंट कोर्स कर रहा हूं और वो भी कौन, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन या सेक्टर स्किल काउंसिल या उनकी असेसमेंट एजेंसीज या उनकी ट्रेनिंग पार्टनर्स, अगर कोई भी स्किल डेवलपमेंट कोर्स रन किया जा रहा है बाय एनएसडीसी, बाय एसएससी, बाय देयर असेसमेंट एजेंसीज और बाय देयर ट्रेनिंग पार्टनर्स, अगर कोई स्किल डेवलपमेंट कोर्स करवाया जा रहा है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन से, सेक्टर स्किल काउंसिल से, असेसमेंट एजेंसी से और ट्रेनिंग पार्टनर से, तो स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज भी हो जाएंगे एग्जम्प्ट. नेक्स्ट इज, अगर दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के अंदर आपने कोई सर्विसेज दी है तो वो भी एग्जम्प्ट होगा. अगर कोई स्पोर्ट्स इवेंट हो रहा है तो प्लेयर, एम्पायर, कोच, रेफरी, टीम मैनेजर किसी स्पोर्ट्स बॉडी को, रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी को सर्विस देगा वो भी एग्जम्प्ट होगा. और अगर कोई आर्टिस्ट है और आर्टिस्ट है फोक और क्लासिकल म्यूजिक डांस थिएटर का, और अगर वो कंसिडरेशन 1,50,000 से कम चार्ज कर रहा है तो वो भी एग्जम्प्ट होगा. सो ये सारी आर्टिस्ट, प्लेयर्स, स्पोर्ट पर्सन और स्किल डेवलपमेंट की एग्जम्पशन सारी की सारी हो गई. एक बार मैं बता दूं तो क्या क्या है, एक तो है स्पॉन्सरशिप सर्विसेज है इन स्पेसिफाइड इवेंट्स में वो एग्जम्प्ट है, दूसरा सेक्टर स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज है एनएसडीसी, एसएससीसी उनके ट्रेनिंग और असेसमेंट पार्टनर्स की, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के अंदर अगर कोई
स्किल डेवलपमेंट सर्विसेज दी जा रही है तो, या अगर प्लेयर एम्पायर कोच टीम मैनेजर रेफरी किसी रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी को सर्विसेज दे रहा है वो, और अगर कोई आर्टिस्ट है और वो अपने परफॉर्मेंस के 1,50,000 से कम चार्ज कर रहा है और वो आर्टिस्ट फोक और क्लासिकल म्यूजिक आर्ट या डांस थिएटर का है, वो भी एग्जम्प्ट हो जाएगा। What is the another exemption? Another exemption is basically for body of individual or non-profit organizations. इसमें क्या क्या exemption है? सबसे पहले जितनी भी trade unions होती है वो सब exempt होती है. So trade unions means all the association of industry, factories, any kind of cloth market association, all the trade unions are exempt. Their services are completely exempt. अगर कोई housing society है, if there is any residential housing society, so if there is any apartment and they are having a residential housing society, like there is a very popular show Tarak Mehta ka Ulta Chashma, usme jo Gokul Dham hai, that's in housing society. So if their maintenance per month is more than 7,500, then it will be taxable. If the maintenance per month is less than 7,500, then it will be exempt. So housing society ke liye ek aur exemption hai, agar mahine ka maintenance 7,500 se kam hai तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट है, अगर कोई और वेलफेयर एनपीओज हैं, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, जो कि ट्रेड के लिए, लेबर के लिए, कॉमर्स आर्ट साइंस के लिए वेलफेयर कर रहे हैं, सो द मेंबरशिप फीस इज अप टू 1,000 रुपीज पर ईयर, दैट इज ऑल्सो एग्जम्प्ट। 1,000 रुपए तक की मेंबरशिप फीस एग्जम्प्ट मानी जाएगी। ये एक और था बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए एग्जम्प्शन। अनादर एग्जम्प्शन इज बेसिकली फॉर इनक्यूबेटर एंड इनक्यूबेटिंग। These exemptions are basically for startups. What government does is they created incubation centers for startups. So there are three incubation centers which are exempt: TBI, STEP, and BIRSE, Technology Business Incubator, Software Technology Entrepreneurship Park, and Bio Incubators. ये तीन incubators ऐसे हैं, अगर इन incubator में कोई भी services दी जा रही है तो वो completely GST exempt होगी। So first of all, services provided by TBI, STEP or BIRSE is completely exempt. Second exemption is for incubators. इनके अंदर जो startups हैं, उनको भी एक exemption दी हुई है। अगर कोई incubator है, उसके अंदर कोई startup है, तो उसको 50 लाख रुपीस तक के turnover पे exemption मिलेगी। What turnover will be exempted for incubators? For all the startups who are registered under incubator, they will get an exemption up to 50 lakh rupees if their previous year turnover is not more than 50 lakh and this exemption will be for 3 years. So they will get an interesting exemption. Incubative will get an exemption of turnover up to 50 lakh rupees, but the condition here, their previous year turnover should not be more than 50 lakh rupees. And one more thing is this exemption is only for startups. So this exemption is only for 3 years. 3 saal ke baad aapko incubator or incubati ko koi exemption nahi milega. So what are the exemption for incubator? 3 incubators are completely exempt: TBI, STEP, and DIRSE. And what is the exemption for incubatee? For incubatee, their turnover up to rupees 50 lakh will be exempt if their previous year turnover is not more than 50 lakh, and this exemption will be for 3 years. Great. What is the next exemption? Next exemption is admission to premises. So एंट्री टिकट की बात हो रही है, अगर आप किसी जू या नेशनल पार्क में जाते हैं या आप किसी प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट में जाते हैं तो आपके एंट्री टिकट पे कोई जीएसटी नहीं लगेगा, कोई टिकट पे जीएसटी नहीं है। आर्कियोलॉजिकल साइट्स, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स, जू, नेशनल पार्क, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, म्यूजियम्स, इन सबके टिकट पे कोई एंट्री टिकट पे जीएसटी नहीं है। पर अगर कोई सर्कस, डांस, बैले या स्पोर्ट्स इवेंट हो रहा है, कोई फैशन शो हो रहा है, कोई कॉन्सर्ट हो रहा है, कोई सिंगिंग कॉन्सर्ट हो रहा है, तो इन दैट केस देयर इज अ अपर कैप, द टिकट अमाउंट शुड नॉट बी मोर देन 500। 500 रुपए से कम का टिकट हुआ, इफ द टिकट अमाउंट इज नॉट मोर देन 500, देन इट विल बी एग्जम्प्ट, देयर विल बी नो जीएसटी इन दैट केस। सो दिस इज एन एग्जम्प्शन फॉर एंट्री टिकट्स। सो एंट्री टू जू, नेशनल पार्क, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स, सर्कस, डांस, बैले, स्पोर्ट्स इवेंट, दीज ऑल आर take exam, but that upper cap is 500 rupees. This upper cap is only for circus, dance, ballet, sports event, not for zoo, national park or protected monument.
ऊपर प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट और जू नेशनल पार्क के लिए कोई अपर कैप नहीं है. अपर कैप सिर्फ थर्ड पॉइंट के लिए, फर्स्ट और सेकेंड पॉइंट के लिए कोई अपर कैप यहाँ पे नहीं है. दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. नेक्स्ट, नाउ वी जस्ट हैव सम मिसेलेनियस एग्जम्पशन लेफ्ट. एंड वॉट आर दीज एग्जम्पशन? फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ आई एम सेलिंग माई बिजनेस एज ए गोइंग कंसर्न, अगर मैं अपना बिजनेस एज इट इज बेच रहा हूं, नेक्स्ट पर्सन मेरा बिजनेस कैरी करेगा, नो जीएसटी. देर विल बी नो जीएसटी इफ आई एम सेलिंग माई बिजनेस एज ए गोइंग कंसर्न. ओके. सेकेंड, अगर कोई कार्गो नेपाल भूटान जा रहा है या आ रहा है, सो इट्स ए ट्रांजिट कार्गो, इट्स नॉट एन इंडियन कार्गो. आई हैव सम गुड्स आर इम्पोर्टेड एट इंडियन पोर्ट, बट इट विल बी गोइंग टू नेपाल एंड भूटान, एंड इंडिया इज जस्ट ए ट्रांजिट कंट्री, देन द सर्विसेज रिलेटिंग टू ट्रांजिट कार्गो इज कंप्लीटली एग्जम्प्ट. थर्ड इज रेंटिंग. We'll discuss later about renting. I have different chart to discuss about renting. I'll discuss ki renting mein kya kya cover hoga. I'll discuss that. Hotel, now this exemption is gone. So you can cut this exemption. There's no exemption for hotel now. Abhi exemption ja chuki hai. Pehle hotel pe 1000 rupees per day tak ka exemption hota tha. But there's no exemption for hotel now. टोल चार्जेस एग्जम्प्ट होते हैं, तो हम जो भी गाड़ियों का टोल पे करते हैं, पेनल्टीज पे करते हैं, दैट इज कम्प्लीटली एग्जम्प्ट. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जो हमें इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है हर महीने, उस पर कोई जीएसटी नहीं है, वो एग्जम्प्ट है. इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म एग्जम्प्ट है. अगर कोई इंडिया के बाहर बिजनेस एग्जीबिशन लगाया है तो वो एग्जम्प्ट है. आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के अंदर दी गई सर्विसेज एग्जम्प्ट होती है. पब्लिक कन्वीनियंसेज एग्जम्प्ट है. पब्लिक लाइब्रेरी एग्जम्प्ट है. और ये वाला एक लेटेस्ट अमेंडमेंट आया है, अगर कोई टूर दिया जा रहा है, इफ देयर इज एनी टूर सर्विसेज टू एनी फॉरेन टूरिस्ट, वेयर part of the tour is in India and part of the tour is outside India, in that case how much is the exemption? The proportionate amount of tour attributable to abroad but subject to maximum 50% of the total value of the services. What is the meaning of this particular point? Bahut easy hai, main samjha deta hu. Agar aapne koi India ke tour agency se tour kharida hai par uska kuch proportion India mein hai aur kuch proportion India ke bahar hai, like you, a foreign tourist, a Australian citizen bought a tour from Make My Trip India. Okay. And the tour cost of tour is 1 lakh rupees. The tour for India will be 4 days and outside India will be 6 days. So hona kya chahiye? India ke bahar 6 din hai, India mein 4 din hai. To dikha jaye to India ke bahar jitna hai utna exempt ho jana chahiye kyunki wo services India ke bahar hai. But there is an upper cap of 50%. So इंडिया के बाहर अगर प्रपोर्शन निकाले तो 60% अमाउंट एग्जम्प्ट आ रहा है. 1 लाख में से 1 लाख में से 60,000 एग्जम्प्ट आ रहा है, पर मैक्सिमम अपर कैप इज 50%. सो मैक्सिमम एग्जम्पशन 50,000 का मिलेगा. मतलब आउट ऑफ दैट 1 लाख रुपीज टूर 50,000 विल बी एग्जम्प्ट एंड 50,000 विल बी टैक्सेबल. सो दैट इज एन एग्जम्पशन रिगार्डिंग ए फॉरेन टूर ऑपरेट, जहाँ पे पार्शली इंडिया है पार्शली बाहर है, और इंडिया का पर्सन फॉरेन टूरिस्ट को वो टूर सर्विसेज बेच रहा है. पार्शली इंडिया है, पार्शली इंडिया के बाहर है, तो जितना इंडिया के अंदर है उतना टैक्सेबल होता है, जितना इंडिया के बाहर है उतना एग्जम्प्ट होता है. पर जितना इंडिया के बाहर है, जो एग्जम्पशन मिलेगी उसका एक अपर कैप है, एंड दैट इज टूर की टोटल वैल्यू का 50%. उससे ज्यादा एग्जम्प्ट नहीं होगा. This is another important point to understand. This is very important for exemption. ये नया amendment है, ये नया part है, तो इसको आप अच्छे से याद रखिएगा. So this is regarding other GST exemptions. क्या और कोई GST exemption है? Actually मुझे एक rental वाली आपको बतानी है, तो मैंने वो chart कहाँ पे add किया है वो मैं देख रहा हूँ, और मैं आपको renting वाली बताना चाहता हूँ. Just give me a second, मैं आपको screen से दिखा देता हूँ renting वाली exemption. पेंडिंग वाली एग्जम्पशन, एक सेकंड मुझे मिल जाएगी, जस्ट गिव मी अ सेकंड. या
लुक एट दिस, दिस इज इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग रेंटिंग ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी. ये पूरी की पूरा व्हाट आई डिड इज okay, so now the point is regarding renting of immovable property. And इसमें समझना है कि अगर मेरे पास में कोई भी प्रॉपर्टी है तो उसके रेंट पे जीएसटी में एग्जम्पशन है या नहीं है. सो फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड इज वेदर रेंटिंग इज ऑफ एनी कमर्शियल प्रॉपर्टी और रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी. अगर रेंटिंग कमर्शियल प्रॉपर्टी की है, first listen, if the renting is of commercial property, then it is always taxable whether it is by government or by non-government. अगर मैंने कोई दुकान रेंट पे दी है या मैंने कोई शॉप रेंट पे दिया है, कोई लैंड रेंट पे दी है, तो इट इज ऑलवेज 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 टैक्सेबल. इट डजेंट मैटर कि किसको दिया है. बट अगर कोई नॉन गवर्नमेंट इसको रेंट पे देगा तो इट इज ऑलवेज टैक्सेबल इन अ नॉर्मल चार्ज. और अगर गवर्नमेंट इसको रेंट पे देती है तो स्मॉल बिजनेस को देने पे नॉर्मल चार्ज लगता है पर बिग बिजनेस को देने पे रिवर्स चार्ज लगता है. पर एक चीज तो क्लियर है, टैक्सेबल तो पूरी तरह से है. तो अगर कमर्शियल प्रॉपर्टी है तो कमर्शियल प्रॉपर्टी की रेंटिंग इज ऑलवेज टैक्सेबल. देयर इज ऑलवेज ए जीएसटी ऑन रेंटिंग ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टी. नाउ व्हाट अबाउट रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी? अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी किसी नॉन बिजनेस पर्सन को रेंट पे दिया है तो इट इज ऑलवेज एग्जम. रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी पे एग्जम्पशन मिलेगी अगर नॉन बिजनेस को रेंट पे दिया है. पर अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी किसी रजिस्टर्ड बिजनेस को रेंट पे दी है तो इट इज ऑलवेज टैक्सेबल अंडर आरसीएम. अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी को आपने किसी रजिस्टर्ड पर्सन को दिया है, एनी टैक्सेबल बिजनेस को आपने किसी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी को दिया है, तो अमेंडमेंट है, लेटेस्ट अमेंडमेंट है, इट इज टैक्सेबल अंडर आरसीएम. तो इस पे एग्जम्पशन थी पर अब एग्जम्पशन नहीं है. रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी अगर रजिस्टर्ड पर्सन को रेंट पे दी जा रही है तो इट इज टैक्सेबल नाउ एंड इट इज टैक्सेबल अंडर आरसीएम. आई होप इस डायग्राम को देख के आपको समझ में आ गया होगा कि कब टैक्स लगेगा और कब एग्जम्पशन मिलेगी और कब नॉर्मल चार्ज में टैक्स होगा और कब रिवर्स चार्ज में टैक्स होगा. सो दिस इज रिगार्डिंग रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी. ये एक और इंपॉर्टेंट एग्जम्पशन है जो आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा. क्लियर? वेरी नाइस. Going towards the next clause. चलते हैं next clause पे. Okay. And next clause is regarding RCM. अब हमने ये तो discuss कर लिया कि रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल, रेंटिंग ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी का क्या होता है. अब हम डिस्कस करने वाले हैं अगला हमारा जो टॉपिक है वो है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, और वो भी हम जीएसटी चार्ट से ही डिस्कस करने वाले हैं. सो नाउ वी आर गोना डिस्कस अबाउट आरसीएम. एंड अगर आपको याद हो तो हमने उस दिन मेनली एक आरसीएम को पोस्टपोन किया था हमारे फर्स्ट रिविजन के अंदर, दैट इज 9 सबसेक्शन 3. मैंने कंपोजिशन तो आपको पूरा अच्छे से पढ़ा दिया था, मुझे आपको मेनली आरसीएम पढ़ाना है और वो कवर होता है यहां से रिगार्डिंग 9 सबसेक्शन 3. ये रहा क्या क्या आरसीएम है और किन किन केस में आरसीएम लगता है वो हम एक एक करके डिस्कस करना चालू करेंगे. एंड द वेरी फर्स्ट केस इज आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल. आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट सर्विसेज ऑफ आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल इज टैक्सेबल ओनली इन फ्यू सर्कमस्टेंसेस. एंड इफ इट इज टैक्सेबल, इट इज टैक्सेबल अंडर आरसीएम. इसके ऊपर हमेशा वो बिग बिजनेस एंटिटी टैक्स पे करती है, इसका टर्नओवर ज्यादा है, क्योंकि बाकी सब केस में तो एग्जम्पशन होती है. तो इस केस में एग्जम्पशन तो नहीं है, टैक्स लगेगा, लेकिन आरसीएम के अंदर लगेगा. इसके ऊपर टैक्स बिग बिजनेस एंटिटी को पे करना पड़ेगा. क्लियर? वेरी नाइस. सो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट रिगार्डिंग आरसीएम. What is the point number two? Point number two is sponsorship services. अगर कोई भी पर्सन स्पॉन्सरशिप सर्विसेस प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन किसको? नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, हु शुड बी रिसिपिएंट? बॉडी कॉर्पोरेट और पार्टनरशिप फर्म. अगर बॉडी कॉर्पोरेट या पार्टनरशिप फर्म को कोई भी इंडिविजुअल पर्सन, कोई भी एनी पर्सन इफ ही इज प्रोवाइडिंग स्पॉन्सरशिप सर्विसेस, तो वहां पे भी आरसीएम है. तो आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में आरसीएम है.
दूसरा स्पॉन्सरशिप सर्विसेज में आरसीएम है, तीसरा अगर कोई इंश्योरेंस एजेंट, इफ देयर इज एन इंश्योरेंस एजेंट इज प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू एन इंश्योरेंस कंपनी इन इंडिया, तो उसमें भी आरसीएम है, उसके ऊपर इंश्योरेंस कंपनी टैक्स पे करेगी, वो इंश्योरेंस एजेंट उस केस में टैक्स पे नहीं करेगा, तो वहां पे भी आरसीएम लग जाता है और इंश्योरेंस कंपनी पे टैक्स लाइबिलिटी आती है, इंश्योरेंस एजेंट पे उसकी कोई टैक्स लाइबिलिटी नहीं आएगी। चौथा है रिकवरी एजेंट, अगर कोई रिकवरी एजेंट है तो वहां पे भी आरसीएम लग जाता है और बैंक के ऊपर टैक्स लाइबिलिटी आती है, रिकवरी एजेंट पे कोई भी टैक्स लाइबिलिटी नहीं आती है। फिफ्थ वन है सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय बिजनेस फैसिलिटेटर, बिजनेस फैसिलिटेटर में भी आरसीएम है, पर सर बिजनेस फैसिलिटेटर में तो हमने एग्जम्पशन भी पढ़ा था, वो एग्जम्पशन हमने रूरल एरिया में डिस्कस किया था, अर्बन एरिया में बिजनेस फैसिलिटेटर की सर्विसेज टैक्सेबल होती है और वहां पे बैंकिंग कंपनी पे टैक्स लाइबिलिटी आती है, बट इट इज ओनली फॉर बिजनेस फैसिलिटेटर, बिजनेस करस्पोंडेंट पे आरसीएम नहीं लगता है, बिजनेस करस्पोंडेंट पे एनसीएम लगता है, आरसीएम इज ओनली एप्लीकेबल ऑन बिजनेस फैसिलिटेटर, एनसीएम इज एप्लीकेबल ऑन बिजनेस करस्पोंडेंट। नेक्स्ट है इफ देयर इज एन एजेंट ऑफ बिजनेस करस्पोंडेंट, बिजनेस करस्पोंडेंट की सर्विसेज तो एनसीएम में आ गई, बिजनेस करस्पोंडेंट का भी एजेंट है जो कि बिजनेस करस्पोंडेंट को सर्विस दे रहा है तो वो भी आरसीएम में आएगा, उसके ऊपर बिजनेस करस्पोंडेंट पे ही टैक्स लाइबिलिटी आएगी, तो बिजनेस करस्पोंडेंट के एजेंट पे टैक्स बिजनेस करस्पोंडेंट को ही देना पड़ेगा। नेक्स्ट इज अगर आरबीआई को ओवरसीइंग कमेटी अपनी सर्विसेज देती है, तो अभी तक कौन कौन सा आरसीएम में कवर हो गया, पहले एक बार रिवाइज करें, रिकवरी एजेंट, स्पॉन्सरशिप सर्विसेज, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, नेक्स्ट इज इंश्योरेंस एजेंट, नेक्स्ट इज बिजनेस फैसिलिटेटर, एंड नेक्स्ट इज एजेंट ऑफ बिजनेस करस्पोंडेंट, एंड वन मोर इज ओवरसीइंग कमेटी आरबीआई को सर्विस दे रही है, यहाँ पे ओवरसीइंग कमेटी टैक्स नहीं पे करेगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पे आरसीएम में टैक्स लग जाएगा। नेक्स्ट है अगर बैंक का कोई डीएसए है एंड द डीएसए इज इंडिविजुअल and he is providing services to banking company, DSA individual DSA होना चाहिए, अगर वो partnership firm और body corporate है तो NCM ही लगेगा, RCM तभी लगेगा जब individual DSA है तो RCM लगेगा। Next है अगर कोई advocate है, if he is an advocate, तो advocate में भी मैंने पढ़ा था, बताया था अभी आपको कब taxable होता है, कब exempt होता है, अगर advocate किसी एडवोकेट को सर्विस दे रहा है तो एग्जम्प्ट होता है, एडवोकेट किसी स्मॉल बिजनेस या नॉन बिजनेस को सर्विस दे रहा है तो एग्जम्प्ट होता है, एडवोकेट सिर्फ तब टैक्सेबल होता है जब किसी बिग बिजनेस को सर्विसेज दे रहा है, एंड इफ एडवोकेट इज गिविंग सर्विसेज टू एनी बिग बिजनेस एंटिटी देन आरसीएम इज एप्लीकेबल, वहां पे भी आरसीएम लगता है, तो एडवोकेट गिविंग सर्विसेज टू एनी बिजनेस एंटिटी विल बी पेइंग टैक्स, नॉट एडवोकेट, दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट इज फॉर ऑथर, अगर कोई ऑथर है, कोई पब्लिशर है, कोई फोटोग्राफर है, कोई भी आर्टिस्ट है, वो अगर अपनी सर्विसेज किसी पब्लिशर को, प्रोड्यूसर कंपनी को दे रहा है तो यहाँ पे भी आरसीएम लगता है, मतलब ऑथर्स पे टैक्स नहीं है, टैक्स कौन पे करेगा, टैक्स पब्लिशर पे करेगा। पर यहाँ पे भी बात याद रखने की ये है कि ऑथर हैज एन ऑप्शन टू पे टैक्स अंडर फॉरवर्ड चार्ज, नॉर्मली आरसीएम कंपल्सरी होता है, मींस जिनके ऊपर लगना है उन्हीं के ऊपर लगना है, अगर आरसीएम बोला है मतलब रिसीवर को ही टैक्स पे करना है, दैट इज फॉर श्योर, इफ आरसीएम इज गिवन इट मींस रिसीवर इज गोना पे टैक्स, दिस इज क्लियर, बट इंपॉर्टेंट इज इन केस ऑफ ऑथर देयर इज ऑलवेज एन ऑप्शन फॉर एनसीएम एज वेल, मींस ऑथर ऑलवेज एन ऑप्शन कि आरसीएम में जाना है या एनसीएम में जाना है, फॉरवर्ड में जाना है या रिवर्स में जाना है, ये ऑथर के पास एक ऑप्शन होता है, और ऑथर ये भी बोल सकता है कि मैं एनसीएम में ही टैक्स देना चाहता हूँ, मैं खुद ही टैक्स पे करना चाहता हूँ, मैं आरसीएम में जाना नहीं चाहता, तो वो ऑप्शन हमेशा ऑथर के पास अवेलेबल रहेगा कि वो खुद टैक्स पे करे, वहां पे फिर एनसीएम लगेगा, आरसीएम नहीं लगेगा, अदरवाइज नॉर्मली कोई भी ओरिजिनल वर्क होता है तो जो आर्टिस्ट होता है उस पर टैक्स नहीं लगता है, आरसीएम में उस कंपनी पे टैक्स लगता है जो उस ओरिजिनल वर्क के राइट को परचेज कर रही है। नेक्स्ट हमने यहाँ पे बात की थी अभी कि अगर कोई भी गवर्नमेंट की सर्विसेज है और 5,000 रुपीज से ऊपर का कंसिडरेशन होता है, तो मैंने आपको बताया था रेंटिंग ऑफ एमएल प्रॉपर्टी को साइड में रख दीजिए, पोस्ट ऑफिस को अलग कर दीजिए, पोर्ट एयरपोर्ट को अलग कर दीजिए और ट्रांसपोर्टेशन को अलग कर दीजिए, क्योंकि वो ऑलरेडी पोर्ट एयरपोर्ट टैक्सेबल होता है, ट्रांसपोर्टेशन को लेकर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, टैक्सेबिलिटी रेंटिंग की हमने पूरी बात कर ली है, पोस्ट ऑफिस एग्जम्प्ट होता है, तो इनके अलावा जितनी भी सर्विसेज बच गई है
वो सारी आरसीएम में आती, तो उसके ऊपर बिग बिजनेस एंटिटी पे टैक्स लगता है, उस केस में एनसीएम नहीं लगता, उस केस में भी आरसीएम नहीं लगता है। तो गवर्नमेंट अगर सर्विसेज दे रही है अदर देन रेंटिंग ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी और पोस्ट ऑफिस और ट्रांसपोर्टेशन और वेसल एयरक्राफ्ट, उसको छोड़ के जितनी भी सर्विसेज है वो भी आरसीएम में आती है। नेक्स्ट एग्जम्पशन है रिगार्डिंग सिक्योरिटी सर्विसेज, एक और आरसीएम है, ये आरसीएम है सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए। अगर कोई भी सिक्योरिटी एजेंसीज है तो वहां पे आरसीएम लगेगा, बट इंपॉर्टेंट थिंग है रिसीवर कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए, रिसीवर रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए और वो कंपोजिशन या गवर्नमेंट का टीडीएस डिडक्टर नहीं होना चाहिए। सो रिसीवर मे बी एनी रजिस्टर्ड पर्सन अदर देन गवर्नमेंट और कंपोजिशन, तो फिर उस केस में आरसीएम लग जाएगा। मतलब अगर सर्विसेज सिक्योरिटी एजेंसी की, कोई भी सिक्योरिटी एजेंसी आपको सर्विसेज दे रही है और रिसीवर इज ए रजिस्टर्ड पर्सन बट अदर देन गवर्नमेंट और कंपोजिशन स्कीम, तो यहाँ पे आरसीएम लग जाएगा। यहाँ पे फिर एनसीएम नहीं, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगाना पड़ेगा। इट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्टर। अगर कोई कंपनी का डायरेक्टर है तो उसके ऊपर भी आरसीएम लगता है। अब डायरेक्टर्स में दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज मैंने आपको फर्स्ट रिविजन के साथ भी बताई थी कि अगर डायरेक्टर होल टाइम है तो इम्प्लॉई माना जाता है, उस केस में जीएसटी ही नहीं लगता है। लेकिन अगर डायरेक्टर को सिटिंग फीस मिल रही है, कोई प्रोफेशनल फीस मिल रही है, कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है उसको सिटिंग फीस मिल रही है, तो सिटिंग फीस पे जीएसटी है और वहां पे आरसीएम लगता है। मतलब वहां पे डायरेक्टर्स पे टैक्स लाइबिलिटी नहीं आएगी, वहां पे टैक्स लाइबिलिटी आएगी कंपनी के ऊपर। कंपनी उसका टैक्स पे करेगी, डायरेक्टर उसका टैक्स पे नहीं करेंगे। अगेन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट एक और है रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल, इट इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग। वी कैन रेफर दिस चार्ट टू अंडरस्टैंड दिस रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल। अगर आपने कोई गाड़ी किराए पे दी है तो इसमें हमेशा सप्लायर के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो 5% वाला ऑप्शन ऑप्ट कर ले या फिर वो 12% वाला ऑप्शन ऑप्ट कर ले। मतलब जो टैक्सी ऑपरेटर है वो दो ऑप्शन जीएसटी में ऑप्ट कर सकता है, इधर 5% और 12%। अगर वो 5% वाला ऑप्शन ऑप्ट करता है और 12 वाला करता है, अगर 12 वाला करता है तो नो डाउट हमेशा एनसीएम लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज लगेगा, क्योंकि यहाँ पे वो आईटीसी क्लेम करेगा। तो 12% वाले में वो आईटीसी क्लेम कर सकता है, 5% वाले में उसको आईटीसी नहीं मिलती। सो अगर टैक्सी ऑपरेटर को क्रेडिट क्लेम करनी है और वो 12 वाले ऑप्शन में जाना चाहता है तो फिर उस पर हमेशा टैक्स लाइबिलिटी एफसीएम के अंदर आएगी, एनसीएम के अंदर आएगी, फॉरवर्ड चार्ज में देगा, नॉर्मल चार्ज में देगा, आरसीएम में नहीं देगा। पर अगर कोई टैक्सी ऑपरेटर 5% वाले ऑप्शन में जाना चाहता है तो पहली बात वो आईटीसी नहीं लेगा, ऑफकोर्स वो आईटीसी नहीं लेगा, 5% ऑप्शन यही है कि आपको आईटीसी नहीं मिलेगी। तो अब ये देखेंगे कि सप्लायर कौन है, मतलब वो टैक्सी ऑपरेटर खुद एक बॉडी कॉर्पोरेट है या नहीं है। अगर टैक्सी ऑपरेटर खुद एक बॉडी कॉर्पोरेट है तो एनसीएम लग जाएगा, और अगर रिसीवर बॉडी कॉर्पोरेट है और ये बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है तो ही आरसीएम लगेगा। मतलब इंपॉर्टेंट है रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल में ध्यान रखना, सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होना चाहिए और रिसीवर बॉडी कॉर्पोरेट होना चाहिए, और टैक्सी ऑपरेटर ने 5% वाला जीएसटी रेट चूज किया हुआ होना चाहिए। तीनों कंडीशन पूरी होने पे ही आरसीएम लगेगा, अदरवाइज एनसीएम ही लगेगा। वापस बोल रहा हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल रेट चूज होना चाहिए 5%, सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होना चाहिए और रिसीवर बॉडी कॉर्पोरेट होना चाहिए तो ही आरसीएम लगेगा, अदरवाइज हमेशा एनसीएम ही लगेगा। तो अगर टैक्सी ऑपरेटर खुद बॉडी कॉर्पोरेट है एनसीएम लगेगा। सर अगर सामने वाला बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है तो भी एनसीएम लगेगा। सर अगर 12% वाला रेट ऑप्शन चूज किया है तो भी एनसीएम लगेगा। तो अगेन दिस इज इंपॉर्टेंट, कब आरसीएम रहेगा और कब एनसीएम रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट एक और आरसीएम है सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम के अंदर। अगर सेबी द्वारा रजिस्टर्ड सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम में आप परस्यू करते हो तो एक होता है जो सिक्योरिटीज लेंड करता है और एक होता है जो सिक्योरिटीज बोरो करता है। यहाँ पे ध्यान रखना बोरोअर पे टैक्स लाइबिलिटी आएगी ना कि लेंडर पे। अगर मैं अपने शेयर सामने वाले को उधार दे रहा हूं तो जो बंदा मुझसे शेयर उधार ले रहा है वो आरसीएम में टैक्स पे करेगा, मैं उसका आरसीएम में टैक्स पे नहीं करूंगा। दैट इज फॉर सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम। ये हमारे मोस्टली सारे आरसीएम हो गए। एक और आरसीएम बच रहा है और वो आरसीएम है जीटीए का। ये भी चार्ट में आपको अगले पेज में मिलेगा।
RCM एक और है, एंड दिस RCM इज फॉर GTA. दिस इज ए वेरी इंपॉर्टेंट RCM, तो इसको सुनना ध्यान से. आई टोल्ड यू कि GTA में अगर आप किसी 7 स्पेसिफाइड पर्सन को छोड़ के अगर किसी अनरजिस्टर्ड या किसी एंड कंज्यूमर को सर्विस देते हो तो GST एग्जेम्प्ट होता है, ये तो हमने पढ़ा था. लेकिन अगर आप किसी 7 स्पेसिफाइड पर्सन में से किसी को सर्विसेज दे रहे हो तो जीएसटी टैक्सेबल होता है, ऑफ कोर्स जीएसटी लगता है. नाउ द क्वेश्चन राइजेस इज जीटीए के पास क्या ऑप्शन है. आई कैन टेल यू जीटीए के पास हमेशा चॉइस रहेगी, उसके पास चॉइस रहेगी कि वो एनसीएम और आरसीएम में से चूज कर सकता है. अगर वो 12% में जाता है तब तो ऑफ कोर्स एनसीएम में ही जाएगा, पर अगर वो 5% में जाता है तो वो एनसीएम और आरसीएम में अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं. यहाँ पे कोई क्लॉज नहीं कि बॉडी कॉर्पोरेट होना चाहिए, बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होना चाहिए. यहाँ पे टैक्सी में क्या था, मेरा बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होना चाहिए और रिसीवर का बॉडी कॉर्पोरेट होना चाहिए तो आरसीएम लगता है. यहाँ पे बोला है जीटीए चूज करेगा कि इसको आरसीएम में जाना है कि नहीं जाना है. मतलब अगर आपने 12% ऑप्शन ऑप्ट किया या आपने 5% ऑप्शन ऑप्ट किया तो 12% में तो बाय डिफॉल्ट आप एफसीएम में ही आओगे क्योंकि वहां पे तो आपको क्रेडिट क्लेम करनी है, आईटीसी क्लेम करनी है. सो यू विल डेफिनेटली गो फॉर एनसीएम, आप नॉर्मल चार्ज में ही जाओगे. पर अगर आपने 5% ऑप्शन चूज किया है तो आपके पास में चॉइस है कि आप एनसीएम में आना चाहते हो या आरसीएम में आना चाहते हो. 5% वालों के पास हमेशा चॉइस रहेगी कि वो एनसीएम में आना चाहते हैं आरसीएम में आना चाहते हैं. 12 वालों के पास कोई चॉइस नहीं रहेगी, चॉइस रहेगी कि वो एनसीएम में आना चाहते हैं या आरसीएम में आना चाहते हैं. तो दिस इज अगेन वन मोर इंटरेस्टिंग पॉइंट रिगार्डिंग रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म. सो हम लोगों ने दो इंपॉर्टेंट टॉपिक तो डिस्कस कर ही लिए. एक टॉपिक हमने डिस्कस कर लिया जीएसटी के सारे एग्जम्पशंस. देर आर मोर देन 100 एग्जम्पशन जो कि सर्विसेज एग्जम्प्ट होती है, जो हमने अभी डिस्कस करी. बहुत सारी सर्विसेज मैंने आपको बताई जिस पे जीएसटी नहीं लगता है, वो सर्विसेज एग्जम्प्ट होती है. बहुत बड़ी लिस्ट हम लोगों ने पढ़ी. दूसरा हम लोगों ने पढ़ा कहाँ पे एनसीएम लगता है, कहाँ पे आरसीएम लगता है, कहाँ पे नॉर्मल चार्ज लगता है, कहाँ पे फॉरवर्ड चार्ज लगता है. उसकी भी बहुत बड़ी लिस्ट हम लोगों ने एक अच्छे से कवर कर ली है. सो वी हैव कवर्ड सप्लाई, वी हैव कवर्ड कंपोजिशन, वी हैव कवर्ड एग्जम्पशन, वी हैव कवर्ड आरसीएम. एक छोटा सा टॉपिक और कवर कर लेते हैं एंड दैट इज वैल्यूएशन. बहुत स्मॉल सा टॉपिक है और उस छोटे से चार्ट को देख के वैल्यूएशन को भी कवर करने की कोशिश करते हैं. वैल्यूएशन कवर होता है सेक्शन 15 से. अब इसमें वैल्यूएशन रूल्स भी है पर अभी मैं वैल्यूएशन रूल्स कवर नहीं कर रहा, अभी मैं सिर्फ वैल्यूएशन कवर कर रहा हूँ. उसके रूल्स अलग से पढ़ने पड़ेंगे. अभी हम पढ़ रहे हैं सिर्फ वैल्यूएशन कि जनरल वैल्यूएशन कैसे होता है. सो हमारे चार्ट में वैल्यूएशन को लेके दिया हुआ है सेक्शन 15 और बहुत सिंपल सी बात बोली हुई है. वैल्यूएशन मीन्स प्राइस, किस प्राइस पे गुड्स को मैं सेल कर रहा हूँ. Price which is actually paid or payable, that is called transaction value, और उसी पे हमेशा GST लगता है. पर यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि price के साथ दो condition attach है. First, price is the sole consideration and buyer and seller are unrelated. दो शर्तें पूरी होने पे ही price based valuation लिया जाता है. एक तो price के अलावा और कोई consideration नहीं है और buyer और seller unrelated है. क्योंकि अगर price के अलावा और consideration भी है और buyer और seller अगर relative हो गए तो फिर आपको valuation rules लगाना पड़ता है. Right now we are not discussing valuation rules, we are just discussing how the basic value is calculated. So what is the basic value, how, what is the formula for using the basic value? बहुत ही easy है. Valuation बोलता है transaction value, price paid or payable should be the value. Price is the sole consideration and buyer and seller should be unrelated. This is the first condition for valuation. Second important thing is for valuation में आने के लिए एक और important चीज है, आपको 5 चीजें include करनी पड़ेगी. You have to include 5 things. And what are these 5 things? The very first thing is All taxes other than GST. GST के अलावा बाकी सारे taxes goods की value में जुड़ते हैं. इसमें एक चीज और आप हटा सकते हो, TDS under income tax, GST और TCS, TCS under income tax को छोड़ के आप सारे taxes value में जोड़ देना. Interest और penalty अगर आप late payment पे ले रहे हो तो उसे आप value में जोड़ देना. Government को छोड़ के बाकी सारी subsidies जो हैं वो सारी valuation में जुड़ेगी.
अगर आपने थर्ड पार्टी को कोई पेमेंट किया है आपके बिहाफ पे, तो वो भी चीज आपकी वैल्यू में जोड़ी जाएगी और बाकी सारे पेमेंट्स भी जोड़े जाएंगे। मींस आपकी प्राइस में वो सब चीजें जोड़ी जाएगी जो आप बायर की तरफ पे कर रहे हो। इफ यू आर पेइंग टैक्सेस दैट विल बी इंक्लूडेड इन योर वैल्यू, इफ यू आर पेइंग इंटरेस्ट ऑन लेट पेमेंट दैट विल बी इंक्लूडेड इन योर वैल्यू, इफ यू आर रिसीविंग और मे बी गवर्नमेंट इज अदर देन गवर्नमेंट, इफ एनी प्राइवेट पर्सन इज पेइंग एनी सब्सिडी दैट इज ऑल्सो बिकम दैट विल ऑल्सो बिकम पार्ट ऑफ योर वैल्यू। All the payment which is made by the made to the third person, किसी तीसरे को अगर मैं कोई पैसा दे रहा हूँ उसे भी वैल्यू में जोड़ना पड़ेगा। एंड ऑल दी अदर पेमेंट एज ए कंडीशन ऑफ सेल, अगर मैं मार्केटिंग चार्जेस, पैकिंग चार्जेस, एडवर्टीजमेंट चार्जेस या किसी भी तरह के चार्जेस आपसे ले रहा हूँ, तो वो सब चीजें भी मेरे टर्नओवर के अंदर इंक्लूड होती है। तो मेरे टर्नओवर के अंदर क्या क्या इंक्लूड होगा, मेरे टर्नओवर में इंक्लूड होंगे सारे टैक्सेस, जीएसटी को भी छोड़ दीजिएगा, और इनकम टैक्स में जो टीसीएस कलेक्ट होता है उसको भी छोड़ दीजिएगा। बाकी इंटरेस्ट और पेनल्टी ऑन लेट पेमेंट ऐड होगा, गवर्नमेंट सब्सिडीज ऐड होगी, सारी थर्ड पार्टीज को जो पेमेंट किया है वो भी अल्टीमेटली प्राइस ही पे करी है वो ऐड होगा, और फाइनली कोई और अगर पेमेंट है कंडीशन ऑफ सेल का तो वो भी आपको ऐड करना पड़ेगा। क्या एक्सक्लूड हो रहा है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक्सक्लूड होगा डिस्काउंट, रिफंडेबल डिपॉजिट एंड अमाउंट रिसीव्ड एज प्योर एजेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्काउंट को हम हमारी वैल्यू में से एक्सक्लूड करेंगे। सर व्हाट इज डिस्काउंट, डिस्काउंट मतलब आपने आपकी प्राइस को कम कर दिया दैट इज कॉल्ड डिस्काउंट, बट डिस्काउंट के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर जुड़ा हुआ है। अगर मैंने आज गुड सेल किए, फॉर एग्जाम्पल आज मैंने गुड्स को सेल किया, ओके आई हैव अग्रीड टूडे ओनली कि आई विल गिव यू डिस्काउंट, मे बी टूडे और मे बी आफ्टर वन मंथ और टू मंथ ऑन फॉलोइंग एनी कंडीशन, बट आई विल गिव यू डिस्काउंट दैट वॉज अग्रीड टूडे, ये डिस्काउंट मैं अपनी वैल्यू में से हटाऊंगा, क्योंकि वो टाइम ऑफ सप्लाई जब था, जब सप्लाई हुई तब अग्रीड डिस्काउंट था वो हटेगा। बट इफ देर इज एनी सच डिस्काउंट विच वॉज नॉट अग्रीड ऑन द डेट ऑफ सेल, अगर कोई ऐसा डिस्काउंट है जो कि सेल के दिन अग्री नहीं हुआ है, तो पहली बात उस डिस्काउंट को हम कभी भी नहीं एक्सक्लूड करेंगे, उसे हमारे टर्नओवर में हमेशा जोड़े रखेंगे। तो कौन से डिस्काउंट हटेंगे, ओनली डिस्काउंट विच आर अग्रीड, जो डिस्काउंट अग्रीड नहीं है वो कभी भी हमारी वैल्यू में से एक्सक्लूड नहीं होते, पहला पॉइंट। दूसरा, रिफंडेबल डिपॉजिट्स को हम हमेशा हमारी वैल्यू में से हटाते हैं, एंड द रीजन इज वेरी सिंपल, बिकॉज दे आर रिफंडेबल, so that is not a part of my turnover, that is not a part of my consideration, so refundable deposits will always be excluded from my value, wo bhi hatega। and third, agar maine koi pure agent ki tarah amount receive kiya, now what is called maan lijiye maine ek railway ticket agent hu, I am a railway ticket agent, maine kisi person ka rajdhani express mein ticket book kiya 1800 ka, and I charge 2000 for that because I am also adding my commission of 200 rupees, so mere upar gst, mujhe gst 2000 pe dena padega ki 200 rupees pe, sir mera commission amount to 200 hi hai, baki 1800 rupees to maine unke ticket ke liye pay kiya hai, so 1800 to I am claiming as a reimbursement of my expense and 200 is only my commission, so gst is chargeable only on 200, that 1800 will be considered as amount received as pure agent, वो 1800 रुपए जो मुझे मिला है वो मेरा कंसिडरेशन नहीं है, दैट इज अ रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस व्हाट आई हैव डन ऑन द बिहाफ ऑफ दैट पर्सन, मैंने उसके बिहाफ पे वो पैसा दे दिया, पर अल्टीमेटली वो मेरा कंसिडरेशन नहीं है, एंड दैट्स व्हाई अमाउंट रिसीव्ड एज प्योर एजेंट विल नॉट बिकम पार्ट ऑफ योर टर्नओवर। तो अगर आपको कोई प्योर एजेंट की तरह अमाउंट रिसीव होता है तो उसे भी टर्नओवर का पार्ट नहीं माना जाएगा। सो दिस इज वैल्यूएशन अंडर सेक्शन 15, 5 इंक्लूजन है और 3 एक्सक्लूजन है। 5 इंक्लूजन कौन कौन से, ऑल टैक्सेस अदर देन जीएसटी एंड टीसीएस अंडर इनकम टैक्स, इंटरेस्ट एंड पेनल्टी ऑन लेट पेमेंट, सब्सिडी अदर देन गवर्नमेंट, ऑल द पेमेंट मेड टू द थर्ड पार्टीज एंड ऑल द अदर पेमेंट एज ए कंडीशन ऑफ सेल। 3 एक्सक्लूजन है, डिस्काउंट, रिफंडेबल डिपॉजिट एंड अमाउंट रिसीव्ड एज प्योर एजेंट। सो दिस इज द पार्ट ऑफ सेक्शन 15 जो बात करता है कि वैल्यू निकालने के लिए किन किन चीजों को प्लस और किन किन चीजों को माइनस करना पड़ेगा। Okay, so this is all about the valuation, and again now we have covered exemption under GST, we have covered reverse charge mechanism under GST, we have covered valuation under GST. In next revision we will be starting with ITC registration returns,
that will be our next topic in our revision, jahan pe hum ITC registrations or returns topic ka discussion karenge. और ये चार्ट मैंने अपलोड कर दिया है गूगल ड्राइव पे, आपको मैं ऑलरेडी इसका स्कैन के लिए आपको दे चुका हूँ उसका QR. फिर भी अगर आपके पास QR नहीं हो तो आप इस QR कोड को कर लीजिए स्कैन और यहाँ से आप ये नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, GST के चार्ट डाउनलोड कर सकते हो. और आज के डिस्कशन के लिए थैंक यू सो मच, आज के पेशेंटली सुनने के लिए थैंक यू सो मच, एंजॉय, गुड डे, बाय बाय गाइस, थैंक यू. मैं अपना फोन नंबर भी लिख देता हूँ, अगर किसी को कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, I'll respond. So what is my phone number? Write down my phone number. My phone number is, this is my WhatsApp number. So please call me. Don't call me, WhatsApp me, sorry. This is my phone number. If you have any query, you can WhatsApp me on this number. Thank you guys. Thank you so much. Bye bye.